Namaste and greetings. I, Karnika Arun, researcher at IMPRI, Impact and Policy Research Institute, Prabhav Evam Niti Anusandhan Samstan, Nayi Delhi, extend my warmest welcome to you all to IMPRI hashtag Web Policy Talk. Today, we are gathered for a panel discussion on the topic Destroy Dowry, Annihilation of Greed and Toxic Patriarchy in India. Dehij प्रथा का विनाश भारत में लालच और विषाक्त पितृसत्ता का अंत. दिस डेलिब्रेशन इज अ पार्ट ऑफ द स्टेट ऑफ जेंडर इक्वालिटी हैशटैग जेंडर गैप्स व्हिच इज ऑर्गेनाइज्ड बाय द IMPRI जेंडर इम्पैक्ट स्टडीज सेंटर GISC. एज द चेयर फॉर द सेशन वी हैव प्रोफेसर विभूति पाटिल, विजिटिंग प्रोफेसर IMPRI, फॉर्मर प्रोफेसर टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंसेज टिस मुंबई. वी वेलकम यू मैम. With the permission of the chair, I would like to introduce the gathering. Yeah, please go ahead. Yeah, Kanika. Yes, ma'am. Thank you. We are elated to welcome the following panelists who are joined today. Asha Kulkarni, General Secretary, Anti-Dowry Movement, Mumbai. Kamal Thakur, Sahiyar Stri Sangathan. Advocate Celine Thomas, Advocate of Celine Thomas and Associates, Bengaluru. Shalini Mathur, Honorary Secretary, Suraksha Dehij Mang Virodhi Sanstha, Tata Parivar Paramash Ka Kendra, Lucknow, Secretary of Navakalyani Foundation, Gender Resource and Training Center. Dr. Bharati Sharma, Honorary Secretary, Shakti Shalini, New Delhi. A very warm welcome to all of you. Now, I invite Professor Vibhuti Patel to initiate the deliberation with her opening remarks, invite our esteemed speaker, and to proceed further. Yeah. We look forward to learning from this esteemed gathering. Thank you. Thank you. Thank you, Karnika. First of all, I would like to express my heartfelt thanks to Dr. Arjun Kumar and IMPRI team for providing this platform for a bilingual panel discussions. Most of the time, panel discussions of IMPRI are in English because they address the global and national audience. But today, because the subject is such that women's organizations and the community-based organizations, I have a very serious concern about this question. And that's why today we have kept the discussion in Hindi as well as English. ज्यादा सबसे पहले मैं अर्जुन कुमार और IMPRI टीम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगी कि आज ये महत्व के विषय जो दहेज प्रथा, उसको किस तरह से दहेज प्रथा का विनाश और भारत में लालच और विषाक्त पितृसत्ता का अंत करने के विषय पे आज की चर्चा रखी है. ज्यादातर IMPRI की चर्चाएं अंग्रेजी में होती है क्योंकि वो वैश्विक पैमाने पे और पूरे राष्ट्र के सभी विचारकों तक पहुंचना चाहता है. लेकिन आज का जो पैनल डिस्कशन हमने हिंदी में भी रखा है ताकि जो भी बहनों के साथ काम करने वाले जो ग्रास रूट ऑर्गेनाइजेशन से समुदाय में काम करते हैं वो भी इसमें अच्छी तरह से सहभाग ले पाए. मैं यहाँ पधारे हुए हमारे पैनलिस्ट एडवोकेट सेलिन थॉमस, मैडम आशा कुलकर्णी, मैडम कमल टक्कर फ्रॉम सहियर, डॉक्टर भारती शर्मा, एडवोकेट शालिनी माथुर, आई ग्रीट यू. और मैं ये पांचों जो पैनलिस्ट हैं उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने अपना वक्त ये काम के लिए डाला. वी ऑल नो दैट डाउरी इज अ प्रैक्टिस इन विच ब्राइड्स फैमिली इज रिक्वायर्ड टू गिव मनी एंड गिफ्ट टू ग्रूम्स and his family for shouldering so-called burden of daughter. Earlier, this custom was only among the aristocrats where women were not allowed to work outside their home. The unpaid family labor is not considered work. Women and girls are treated as worthless. The generalizations of the practice of dowry, irrespective of class, caste, religion, region, throughout India is nothing but a following the standard set by aristocratic class. Mumbai, one of the biggest cities in the world, the city was given as a dowry by the Portuguese crown to the British
when Charles II, the King Charles II of England, Scotland and Ireland married Catherine Braganza, a princess of Portuguese in 1661. तो आप सोचिए कि बम्बई शहर को भी उन्होंने दहेज में दिया था क्योंकि उस वक्त हमारा देश उस वक्त ये पूरा गुलाम हो चुका था, 17वीं सदी की बात है। तो हम कहते हैं कि जो दहेज की जो प्रथा है वो औरत के लड़की जो वधु पक्ष वर पक्ष को जो चीजें देता है वो है, और ये इसके पीछे जो भावना है कि ये जो वधु है वो कुछ काम की नहीं है और उसका बोझा उठाने के लिए हम वर पक्ष को दहेज देते हैं, और ये दहेज से कभी भी औरत वधु का या तो लड़की का कोई भी सशक्तिकरण नहीं होता है। और ये जो पूरी प्रथा थी वो पहले सिर्फ समृद्ध वर्ग में थी, और आज हम देखते हैं कि समाज के हरेक जाति वर्ग धर्म और प्रदेश, भारत के हरेक प्रदेश में ये दहेज का जो एक दानवी रूप है, बहुत बहुत जो वैशी रूप है उसने धारण किया है। In a consumerist society, greed for dowry has resulted into tremendous brutalization of newly wedded brides in a post-independence period. While in 1961 Dowry Prohibition Act criminalized the institution of dowry, its practice has spread like cancer among all upwardly mobile aspirant class. The dowry demand in cash, gold, land, house, flat, car, durable consumer goods can be prohibitively expensive for women's family and can escalate even after wedding is over. Their prevalence perpetuates the notion that woman is an economic burden and her husband's family must take on, for which women's family must give compensation. तो हम देखते हैं कि आज की जो उपभोक्तावादी संस्कृति है उसमें झटपट बिना कुछ मेहनत के पैसे ऐंठना, और ये जो एक लालच है वो लालच ने बहुत ही घिनौना और क्रूर स्वरूप ले लिया है। 1961 में ही हमारे देश में तो दहेज प्रतिबंधक कानून आ चुका था, लेकिन आज हम देखते हैं कि ये दहेज रूपी कैंसर है वो पूरे समाज के हर एक तबके में फैल चुका है, और आज जो दहेज मांगी जाती है वो सिर्फ पैसे या सोना या जमीन, घर, कार, ड्यूरेबल, बड़े महंगे महंगे जो ड्यूरेबल कंज्यूमर गुड्स है वो सभी के रूप में। और ये मांग सिर्फ शादी से खत्म नहीं हो जाती, शादी के बाद भी इसकी मांग होती रहती है, और बहुत ही हजारों की तादाद में बहनों ने, लड़कियों ने इसके लिए जान गंवाई है, बहुत ही क्रूरता और बेरहमी सही है। तो इन सम केसेस डाउरी रिलेटेड हैरेसमेंट कैन एस्केलेट टू फिजिकल वायलेंस एंड इवन डेथ। हाउएवर डेथ एंड इंजरीज रिलेटिंग टू डाउरी हैरेसमेंट आर ऑफन डिस्गाइज्ड बाय हस्बैंड्स फैमिली अंडर वैरायटी ऑफ प्रिटेंसेस। Husband's family may attempt to conceal a dowry death by attributing it to kitchen accident. 1970 में पुलिस के हर एक, आप देखोगे पुलिस स्टेशन पे कोई भी एक नववधू मर जाती थी तो कहा जाता था हमारा गैस फट गया या तो हमारा एक्सीडेंट हो गया, और इस तरीके से छुपाते थे। जब नारी आंदोलन ने ये सवाल को गहराई से लेना चालू किया, तहकीकात करना चालू किया, तो समझ में आया कि ये एक बहुत ही ये प्री मेडिटेटेड मर्डर, बहुत ही सोच समझ के किया हुआ, किसी की जान ले गई है। data from some urban areas in India indicate that one in four deaths of women in the age of 15 to 24 is from so-called accidental burn. मतलब जल जाने की वजह से 15 से 24 साल की और लड़कियों में उसकी मृत्यु हो जाती है। ये एक बात, ये हमारा देश का ये बहुत कड़वा सत्य है। इसीलिए हमारे जो लीगल आज हमारे साथ तो कानून के निष्णात भी है और हमारे कार्यकर्ता भी है जिन्होंने अपने जीवन के 30-40 साल लगा दिए हैं इसका ये काम दहेज विरोधी अभियान के लिए। 1977 से जो हमारा एक बहुत बड़ा नारा रहा है वो है टीका नहीं, दहेज नहीं, शादी कोई व्यापार नहीं, खरीदा हुआ जीवन साथी अब हमें स्वीकार नहीं। तो यही बात जो महिला आंदोलन ने लगाई है हमारे सामने। सो इट वाज ऑलवेज सेड दैट वी नीदर वांट डाउरी नॉर अ ब्राइट प्राइस, बोथ ऑफ देम डिग्रेड वुमेन एंड दे आर डीह्यूमनाइज मैन वुमन रिलेशनशिप। द रिलेशनशिप मैरिज और यूनियन ऑफ टू ह्यूमन बीइंग शुड बी बेस्ड ऑन द फाउंडेशन ऑफ म्यूचुअल रिस्पेक्ट, इक्वालिटी, केयर एंड कंसर्न, नॉट द दिस काइंड ऑफ इनसेसेंट एंड कंटिन्यूअस
greed of dowry. So with this preliminary note, I would like to turn to Dr. Asha Kulkarni ji from the anti-dowry movement. दहेज विरोधी अभियान उनकी संस्था ने करीब 40 साल से चलाया है. आशा जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि किस तरह से आपकी संस्था ने, क्योंकि आप तो हर एक कॉलेज में जाते हैं, यूनिवर्सिटी में जाते हैं, आपके जो डॉक्टर कुलकर्णी थे उन्होंने तो ये अभियान बहुत ही मजबूती के साथ खड़ा किया था, और उससे क्या आपको लगता है कि लोगों के जीवन में परिवर्तन आया है? आपके अभियान की क्या फलश्रुति रही है? What has been the achievement of your four decades of hard work of anti-dowry movement? जी जी, my late father, Mama Sahib Kulkarni started this organization, anti-dowry movement, to destroy dowry from the society, to eliminate this social evil. In the year 1973, we have entered into 50th year on 1st of May this year. And we have conducted many social and legal awareness programs. My father conducted more than 5,000 programs all over India. He traveled extensively in all the universities and colleges. And in the beginning, we administer an oath that I will just recite just for your information on this occasion. मैं प्रतिज्ञा करती हूँ कि मैं दहेज लेन देन के व्यवहार से हमेशा दूर रहूंगी और जीवन भर दहेज प्रथा का कड़ा विरोध करूंगी. This oath is administered in each and every program in a college or university by the head of the university or principal of the college. So this way we started because we wanted to bring a change in youngsters and tried to have many ways in reaching more and more people, you know. In the beginning, we had morchas and dharnas. After a few years, we came to know that this is futile. इसमें कोई दम नहीं है. We should reach people because this dharna and morcha will just attract for some time, and people have a very short memory and they forget. So we decided to reach their hearts, and we started working on this in various ways. Such as a few competitions, such as elocution competition, essay writing competition, short story writing competition, short film competition, poster competition, or street play competition. Such competitions we have been organizing since last 40 years. As I told you that since 50 years we have been working on this issue, but we have found a good change in younger generation. However, we observe that parents have not changed. And आपको शायद पता हो या नहीं, हमने ज्यादातर कन्यादान पे बहुत जोर दिया है. We want to abolish this particular ritual in our marriage ceremony. Because the basic is kanya koi vastu nahi hai daan dene ke liye. She is not a commodity to be donated. And at the same time, if you try to look into it, the aspect of it, or whatever mantras are chanted, if you try to know the meaning of it, usme kaha jata hai, vadhu ka pita kehta hai ki maine kiya hua paap, main karne wala paap, main kar raha hu wo paap, is sab paapon se mujhe mukti mile, isliye main meri kanya daan karta hu. और उसके साथ ही ये भी एक अंधश्रद्धा का विचार जुड़ा गया है कि इससे मुझे पृथ्वी दान का पुण्य मिलेगा. सो ये बहुत ही हास्यास्पद है. और दिस वी वांटेड टू मेक ऑल द यूथ यंगस्टर्स अवेयर ऑफ व्हाट दे आर डूइंग. So you should abolish kanyadan because this is very closely related with the dowry custom. Because after kanyadan, varadakshina is there in our whole setup. It is said that if any dan is to be completed, koi bhi dan dakshina dene ke bina complete nahi hota aur aapka
आपको पुण्य नहीं मिलता. सो ये पाप और पुण्य का ये जो विचार है ये भी टोटली ब्लाइंड फेथ है, अंधश्रद्धा है. आप किसी का अच्छा करो तो वो पुण्य का काम है, आप किसी के बारे में बुरे विचार मन में भी लाओ तो वो भी पाप है. सो दिस वी वॉन्ट दैट यंगर जनरेशन टू अंडरस्टैंड वट इज कन्यादान. वी आर नॉट वी आर हैविंग इक्वालिटी but that is only locked up in a constitution book and it is never practiced in our life. So there is no equality, there is no equal opportunity for women. So that is why we have been giving importance to ban kanyadan. You should ban kanyadan. So after that, no varadakshina and no exchange of money. At the same time, there are many such rituals which are totally destroying the principle of equality. For example, changing the name. For example, performing some puja for sasural ke logo ke liye. To matlab isme bilkul samanata nahi hai. क्यों सब एक नारी ही करे, क्यों सब एक वधू ही करे, या तो यंग ब्राइड जो है वो ही क्यों करे. और एट द सेम टाइम बैकग्राउंड जो इस एक्ट की है, द एक्ट वॉज पास्ड जस्ट नाउ, आपने कहा कि 1661 में दिया गया था और आफ्टर दैट एग्जैक्टली 300 इयर्स आफ्टर दैट वी पास दिस लॉ. That is in the year 1961. And that too, even our earlier rulers, such as हमारे मध्य प्रदेश के अहिल्या बाई होलकर, उन्होंने भी इसमें कानून बनाया था. और इतिहास में यह दर्ज हुआ है कि उनके वक्त भी दहेज के लिए उन्होंने खुद विरोध किया था, कानून बना के कई लोगों को सजा भी हुई थी. तो ये कुछ मतलब नई बात नहीं है. वी हैव बीन फाइटिंग सिंस लॉन्ग फॉर सच इक्वालिटी, बट स्टिल दिस कस्टम इज प्रैक्टिस्ड एंड विच हैज गॉट प्रेस्टीज. दे हैव मेड दिस एज अ प्रेस्टीज इशू. या तो लोग क्या कहेंगे, हमने अच्छी तरह से शादी नहीं करवा दी तो लोग क्या कहेंगे, या तो मतलब सौदा किया जाता है कि लड़की में कुछ कमी है, वो सुंदर नहीं है दिखने के लिए. ये भी एक बहुत ही बुरी बात है. नहीं, और अभी ही टेक्स्ट बुक में लिखा है नर्सिंग की कि yes. जो औरतें बदसूरत होती है उनको दहेज देके शादी कर दीजिए. तो yes. पूरे ऑल इंडिया अखिल भारतीय नर्सिंग एसोसिएशन इज प्रोटेस्टेड एंड हमारी जो वहाँ के एसएनईटी के ही है डॉक्टर स्नेहा राणे, उन्होंने बहुत बड़ा उसका विरोध भी आह्वान भी उठाया है. ये भी आई वाज अबाउट टू मेंशन अबाउट दिस दैट लड़की में कुछ कमी है वो बैलेंस करने के लिए हमें दहेज देना. ये बिल्कुल ही अभी आजकल तो कितनी लड़कियां तो लड़कों से भी होशियार है. आप देखेंगे मेरिट लिस्ट में 10 के 10 लड़कियां होती है. ये प्रूव कर सकते हैं हम लोग. तो ये बात नहीं है, लेकिन जो समाज का ये है कि लोग क्या कहेंगे या समाज का दबाव, या तो अभी आजकल तो हमें ऐसा लगने लगा है कि पेरेंट्स का मीटिंग भी लेना जरूरी है, क्योंकि उन्हें बहुत डेस्टिनेशन वेडिंग चाहिए, उन्हें बहुत पैसा खर्च करना है और लोगों को बताना है. इतना ही नहीं, बहुत सारा लोन लेके जो शादियां करते हैं, और मतलब उसका कुछ देर के लिए. इतना ही नहीं, हमारे पास जो हेल्पलाइन चलाते हैं हम, उसमें ऐसी ऐसी केसेस आते हैं कि वो कहते हैं, मेरी लड़की कहती है, माँ मुझे बताती है कि ब्राइडल मेकअप के लिए मम्मा मुझे 15,000 रुपया चाहिए. तो किस लिए, सिर्फ 2 घंटे का ब्राइडल मेकअप वो करना है और उसके लिए 15,000 रुपया वो मांगती है. वो उसे मतलब शी कांट अफोर्ड, बट स्टिल शी हैज टू ब्रिंग फ्रॉम समवेयर फॉर हर हैप्पीनेस.
तो ये जो है ना, ये सब लड़कियों को और लड़कों को भी अच्छी तरह से समझाना चाहिए कि ये जो मतलब क्या बोलते हैं उसको, फॉल्स, दिस इज ऑल बिगड़ी, ये थोड़ा अच्छा दिखने के लिए आप इतना पैसा खर्चा करोगे, तो ये सब इसमें आता है। अच्छे कपड़े चाहिए, पहनने चाहिए, नहीं पहनेंगे तो क्या होगा? या तो आप बिल्कुल खर्चा ना करके आपके भविष्य के लिए वो रखिए और रजिस्टर्ड मैरिज करिए, और इस तरह से आप कर सकते हैं। और मेनी यूथ जो दोज हमारे साथ जो जुड़े हुए हैं, उन्होंने ये प्रैक्टिस में लाया है। इतना ही नहीं, पिछले 40 सालों से हमने जो कन्यादान पे बैन लगाने के लिए हम बोलते हैं, हमने पत्थर भी खाए हैं पब्लिक मीटिंग में कि हम धर्म को भ्रष्ट कर रहे हैं, ऐसा कह के लोगों ने हमारे ऊपर पत्थर भी फेंके हैं, लेकिन फिर भी हमने नहीं छोड़ा, क्योंकि कन्यादान ये ऐसा एक है कि जिसे कानून की तरफ से भी there is no support from law, ये एक है। और दूसरी एक बात ये है कि लड़के भी कुछ नहीं कहते, लड़के कहते हैं कि नहीं हमारे माँ बाप को चाहिए, लेकिन भाई तुम्हारी शादी है, तुम क्या चाहते हो, आप क्या चाहते हैं इसमें, क्या आप फ्री मनी चाहते हैं, कि क्या आपके आप में हिम्मत नहीं अपना खुद का कमाने में, क्या आप दूसरों के संपत्ति पे ये रखते हैं। इतना ही नहीं, हमारे अवेयरनेस प्रोग्राम में स्त्री धन और डाउरी, इसमें जो फर्क है वो भी हम लड़कियों को समझाते हैं। इतना ही नहीं, ये फर्क अभिभावकों ने भी समझना चाहिए, लेकिन किसी को पड़ी नहीं है। कितने सारे लोग ऐसे हैं कि उन्हें पता नहीं कि दहेज विरोधी कानून है, यदि हम ऐसा करेंगे, यदि हम मांग भी करेंगे, फिर भी वो वी आर गिल्टी इन द आईज ऑफ लॉ, ये भी बहुत सारे लोगों को पता नहीं है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं संस्थाओं ने इकट्ठा आकर काम करने, इसीलिए मैं ये कहती हूँ Yes. मेरा वक्त खत्म हुआ है कि मैम यू हैव सेड पीपीटी, आप उसको टच कर सकेंगे? हाँ, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि यस मैम ये बताना कि शक्तिशालिनी के भारती शर्मा जी जो हमारे साथ हैं, उनसे मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपकी संस्था का तो एक बहुत ही बड़ा ये रहा है, जिस तरह से पूरा इतिहास हम देखेंगे कि शक्तिशालिनी संस्था ने कितनी बड़ी पैमाने में विरोध किया था, और उन्होंने शक्तिशालिनी संस्था का जो काम रहा है, यहाँ से लीव करो, तो शक्तिशाली, हाँ शक्तिशालिनी संस्था से भी मैं पूछना चाहूंगी कि आपकी संस्था ने जिस तरह से दहेज विरोधी अभियान चलाया था, और उस वक्त जिस बहुत बड़े लड़ाई छेड़ी थी के, और पूरे देश में तहलका मच गया था, तो शक्तिशालिनी के जो अनुभव रहे हैं 30 साल के, उसके बारे में प्रकाश डालेंगे क्या? शुक्रिया बात करने के लिए, और शक्तिशालिनी को यहाँ आमंत्रण देने के लिए भी। बिल्कुल, जैसे आप कह रहे हैं कि 1987 में शक्तिशालिनी वॉज बॉर्न, और दैट वॉज एज अ रिजल्ट ऑफ टू यंग गर्ल्स, सत्यरानी चड्ढा उनकी यंग लड़की, और शाहजहान आपा उनकी भी जवान लड़की, दोनों को दावरी की वजह से जलाया गया था, और वहाँ से ही ये दोनों होम मेकर्स, कोई ज़्यादा बहुत पढ़ा लिखा हो ऐसी भी बात नहीं थी, मगर वो दोनों बाहर आए और ये जंग छेड़ा था उन्होंने, एंड दे हैव अ बिग रोल डेफिनेटली एज यू से इन दिस दावरी प्रोविजन प्रोहिबिशन एक्ट ऑफ 1961 ऑल्सो, एंड लेटर लॉट ऑफ चेंजेस दैट वर ब्रॉट अबाउट। यस, हमारा ये अनुभव रहा है दैट
वी हैव बीन अ ब्रॉड बेस वी डू वर्क ऑन द दावरी विक्टिम्स वी वर्क ऑन द दावरी प्रोहिबिशन एज वेल वी ऑल्सो हैव मेड इट क्वाइट ब्रॉड बेस एज अ जेंडर इक्वालिटी जेंडर सेक्शुअल वायलेंस एंड वी वर्क विथ ऑल दी सर्वाइवर सो मैं हमें आपसे ये अनुभव शेयर करना चाहेंगे कि हमारे अनुभव से दावरी 1973 से जो अभी आशा जी ने बात की 1987 से जहाँ पे शाहजहां आपा और सत्यरानी चड्ढा ने जुम्बेश उठाया था तभी भी दावरी थी और अभी भी हमारे अनुभव में आता है कि दावरी नष्ट नहीं हुई है। हम अपने आप को कितना भी एजुकेटेड कितना भी डेवलप्ड परिवार मानते हैं मगर कहीं ना कहीं ये दावरी है ही हमारे अनुभव में आया है। हमारे अनुभव में दूसरी बात आई है जो मैं कहना चाहूंगी कि आजकल लोग बहुत जल्दी से दावरी के नाम से कंप्लेन करते नहीं है, करते हैं मगर बहुत कम। ज्यादातर लोग आते हैं कंप्लेन करते हुए कि मुझे बहुत प्रताड़ित किया जाता है, मुझे मारा जाता है। और जब आप काउंसिलिंग प्रोसेस में जाते हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम दैट इज द टाइम when we find out that yes, the root cause has been dowry. So this is one glaring fact which needs to be understood that log bhi sachet ho gaye hai dowry virudh kanun ke liye aur isliye dowry ke swarup badal gaye hai. So dowry is there, it has changed the form and wo form aise form aa gaye hai jisko pakadna bahut mushkil hai. मगर जो औरतों के परेशानी होती है वो वही की वही नहीं है और एजुकेटेड अनएजुकेटेड लेस एजुकेटेड मिडिल क्लास इट कट्स अक्रॉस द होल सोसाइटी। कितना भी लड़का पढ़ा लिखा होता है तो उसकी दावरी भी और इतनी अच्छी होनी जरूरी होती है, शादी इतनी अच्छी करनी ही चाहिए। तो ये सारी चीजें जो एक हमारी कल्चर में हमारे सोशल स्ट्रक्चर में जो पैट्रियार्की इतनी घुसी हुई है जो इनइक्वालिटी औरतों की तरफ इतनी गहरी है कि अभी तक हम इससे बाहर नहीं आए हैं। और इसीलिए अब जैसे आप आशा जी ने कहा और द वे हम काम करते हैं हमारा वी आर नॉट जस्ट टॉकिंग अबाउट डाउरी बट वी आर टॉकिंग अबाउट कि आप एक औरत है तो आप भी एक इंसान है so you have an identity and you also have the right to live like a other human being. to gender kya hai violence kya hai kis tarah se violence hoti hai jo hamare samaj mein hame sabko pata hai ek violence ko bahut swabhavik roop mein normalize kiya jata hai ki agar husband hai wo to kuch kahega hi, ek thappad bhi maar de husband to pati hai, pati to karega hi, aur ek sentence jo use hota hai सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम चुप रहो, सहनशीलता। ऐसी जो निराशाजनक परिस्थिति में आपको आशा की किरण क्या दिखाई देती है? आशा की किरण इसमें है कि हमें हमारी बहनों को और हमारे भाइयों को भी हमें सिर्फ औरतों के साथ ही काम करना जरूरी नहीं है। आशा की किरण ये है कि हम आदमी और लड़कों के साथ काम करते हैं जो इनको समझ आने लग जाती है कि हाँ मेरी पत्नी मेरी बहन मेरी लड़की भी एक इंसान है और उनकी तरफ मैं जो भेदभाव के हम देखते हैं परिवार में उसके बदले में उनकी तरफ समानता से देखा जाए। तो ये जेंडर क्या है ये वायलेंस क्या है उसकी तरफ एक समझे वो समझ गहरी होती जाएगी तो आहिस्ता आहिस्ता दावरी के ऊपर भी असर पड़ सकता है। तो मैं अभी कमल ठक्कर जी से कहना चाहूंगी कि सहियर संस्था तो करीब वो भी 1980 से काम कर रही है महिलाओं को संगठित करने का, तो आपकी संस्था के संपर्क में आने वाली महिलाओं के जीवन में दहेज ने क्या ये किया है या तो क्या कार्यकर्ताएं इसका अपने जीवन में विरोध कर पाई है और आपका पूरे जो बहनें आपके पास आती है अलग अलग समस्या लेके उनके अनुभव कैसे हैं वो जानना चाहेंगे। Kamal ji, over to Kamal Thakkar. I would like to know that Sahir has been working in this area for past since 1980, and they the women who and they have been able to mentor cadre like
whole army of women who are dedicated to women's cause. So how has Dahej influenced their life? Have they been able to resist that? And all the women who come for support, institutional support in the case of social distress, how have their lives been affected? Thank you, Vibhuti Ben, and thank you, IMPRI. Give us the space for this important issue, like destroyed all the annihilation of patriarchy in India. मैं सहयर से आज बात करना चाहूँगी और मेरी पीपीटी है जो मैं शेयर करना चाहूँगी तो please go ahead, ma'am. Yes, मैम फुल स्क्रीन जा सकते हैं yes. Yeah. Hello. फिर से ट्राई कर लेंगे तब तक मैं एडवोकेट सेलिन से पूछ लूं तो have you been able to okay yeah it is shared now. Yes. Okay. Yeah. Ma'am, you can go full screen. पहले मैं थोड़ा सैयर के बारे में बताऊंगी. सैयर स्त्री संगठन काफी सालों से औरतें और एडोलेसेंट लड़कियां और लड़कों के साथ काम कर रहे हैं और जैसे आके हमें भारती जी और आशा जी ने बताया वैसे ही ठीक हमारे अनुभव रहे हैं इस मुद्दे को लेके. जो हमारा काउंसिलिंग सेंटर चलता है वो काउंसिलिंग सेंटर में काफी ऐसी औरतें आती है जो अपना मतलब अपने ऊपर हुई हिंसा को डायरेक्टली नहीं बताती है कि मेरे पे डाउरी के लिए मेरे पर हिंसा हुई है. वो यही बताती है कि मतलब मेरे ऊपर मारधूर होती है मुझे ये होता है वो होता है तो ये है. और सैयर में औरतों के साथ ऐसे काउंसिलिंग करते करते ऐसे पता चलता है कि उसका प्रॉब्लम क्या है. सैयर के अनुभव से हमने देखा है कि सैयर स्त्री संगठन पे हो रही हिंसा को लेके हम ये पिछले 2 साल के आंकड़े हैं कि 150 से भी ज्यादा औरतें अपने साथ हो रही हिंसा को लेके आई है जो काउंसिलिंग सेंटर में आई है जिसमें 50% जैसे हम उनके साथ बातचीत करते हैं या उनको क्या प्रॉब्लम है उनकी जड़ तक जाते हैं तो पता चलता है कि ये उनको दहेज को लेके उनके ऊपर हिंसा हो रही है कि तुम मेंटली टॉर्चर या फिजिकल टॉर्चर. जब उनके साथ बात करते हैं तो वो बताती है कि मेरे साथ ये सब हुआ है कि डॉरी को लेके कि तुम्हारे घर से इतना नहीं लाई तुम ये क्यों नहीं लाई तुमने तुम्हारे मायके वालों ने तुम्हें क्या दिया. अगर घर में देवरानी जेठानी होती है तो भी ये होता है कि देख ये वो लाई होती है. कंपटीशन ये कंपैरिजन में भी काफी ये हिंसा दिखाई दी है. और जब काउंसिलिंग के दौरान हम लोग औरतों से बातचीत करते हैं या लड़कियों से बातचीत करते हैं तो वो बताती है और घर वाले उन्हें यही जैसे आगे भारती जी ने और मैडम ने बताया कि औरतें जब बातचीत करते हैं तो उन्हें उन्हें उनके घर वाले या पेरेंट्स या जो जैसे सो कॉल्ड हम मानते हैं कि हमारा जो पितृसत्ता ढांचा है वो उन्हें यही समझाता है कि ये तो घर की बात है घर की बात घर में ही रहनी चाहिए. दो बर्तन खड़खड़ाते हैं तुम्हें तो तुम्हारे ससुराल में ही रहना चाहिए तो ऐसे समझा बुझा के उसे बेच देते. नतीजा यही आता है या तो वो औरत सुसाइड करती है या तो फिर उनके वो हिंसा सहन करती है. तो ऐसा काफी सारा आया है. और जब औरत के खुद के कुछ डॉक्यूमेंट्स या उनके कुछ भी चीजें लेने जाते तो उनके ससुराल वाले नहीं देते यही बोलते
कि आप लोग कोर्ट के थ्रू आओ या तो हम लोग कोर्ट में ही ये सब सारे डॉक्यूमेंट या जो भी है वो हम सारी चीजें हम कोर्ट में ही देंगे, आपको नहीं देंगे, तब जाके हमें पुलिस या तो फिर जो हमारे यहाँ 101 अभयम है उनकी हमें हेल्प लेनी पड़ती है। तो ऐसी काफी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। जैसे हम आगे बात करते आ रहे हैं, गुजरात में पिछले 3 साल में 178 दहेज की हत्या हुई है, जबकि दहेज से संबंधित मामलों में 429 गिरफ्तारियां की गई है। एक ये बड़ौदा का एकदम रीसेंट केस है जो गुजराती में है, मैं हिंदी में उसका थोड़ा बात करूंगी कि ये औरत है जिसने अभी 17 तारीख को यहाँ बड़ौदा की पुलिस स्टेशन में उन्होंने अपनी केस दर्ज करवाई है। उन्होंने 2020 में भी केस दर्ज करवाई थी, पर जो जहाँ वो रहती थी वो औरत वहाँ के पुलिस स्टेशन ने उसकी केस नहीं लिया। ये केस का मामला ये था कि 1984 में ये औरत का ये औरत की शादी हुई थी 1994 में। उनके ऊपर डॉरी का बहुत ही ज्यादा प्रेशर था। ये औरत अपने हस्बैंड को आगे लाने के लिए उन्होंने छोटी मोटी जैसे सेल्स गर्ल की जॉब करके वो अपने हस्बैंड को हेल्प करती थी। उनके हस्बैंड ने वकीला किया और फिर जज का सिलेक्शन हुआ और वो जज की पोस्ट पे उनकी जॉब हुई। इन बिटवीन उनको 3 बच्चे भी हुए। अभी ये औरत कितने साल, मतलब अभी 2020 में उन्होंने केस किया तो भी उनका केस दर्ज नहीं हुआ। अभी 17 तारीख मई 17 22 में उसकी केस दर्ज हुआ है यहाँ पे, और वो महिला अभी भी वो डॉरी के लिए वो प्रताड़ित की गई है। और उनका जो भी खर्चा होता था वो उनके पीएर वाले करते थे। जो भी उनका छोटा मोटा जो भी प्रॉब्लम होता था, ऑपरेशन का होता था, वो सारा कुछ अपने महके वाले ही करते थे। तो ये अभी जो हम बात कर रहे कि एक्ट तो कब का आ गया है, और ये जो केस की बात कर रही हूँ वो है भी एक न्यायाधीश यहाँ के दाहोद के नाम ही न्यायाधीश है। तो वो अपने मतलब हम न्याय की बात कर रहे हैं अभी, तो न्यायाधीश ऐसा करेंगे तो औरतें कहाँ जाएगी। तो एक ये एक बहुत ही बड़ा अभी भी हम सबके लिए एक बहुत ही बड़ा चैलेंज है। गुजरात में दहेज प्रथा का व्याप दहेज और पारिवारिक हिंसा के विरुद्ध संघर्ष में परिवार के पितृसत्ता ढांचे के खिलाफ सीधा सामना करना पड़ता है, क्योंकि जो भी डॉरी की चीज है जो भी आती है वो औरत खुद नहीं मांगती है वो, और वो औरत सीधा उनका इस्तेमाल नहीं करती है। पर ये जो सो कॉल्ड पितृसत्ता, जो मतलब उनके घर के जो पुरुष वर्ग है वो ही लोग उनका लिस्ट बनाते हैं और वो ही लोग उनका इस्तेमाल करते हैं। तो एक ये भी बहुत बड़ा एक बहुत बड़ी हिंसा है। दहेज का स्वरूप और माध्यम बदलता गया, जैसे आगे भी हमने बात की कि बड़ी बड़ी डिमांड है जैसे सोना चांदी गहने वो फ्रिज टीवी इत्यादि काफी सारी चीजों की डिमांड बढ़ती है। सिर्फ डिमांड बढ़ने से भी हिंसा कम नहीं होती है, पर डिमांड और भी बढ़ती है। अभी एक जो आगे भी बात हुई कि मतलब स्वरूप बदलता गया शादी में, जैसे अगर बोलते हैं कि दहेज नहीं लेंगे पर शादी में खर्चा ज्यादा करवाएंगे, जैसे आगे भी बात हुई कि लोन लेके या तो फिर अपनी जो भी एफडी है या अपने घर की जो चीजें है वो बेच बेच के, मतलब इतना महंगा महंगा खर्चा, डेकोरेशन, खाना पीना कैसा होगा वो भी लड़के वाले तय करते हैं, और ससुराल वालों को भी जो भी चीजें देनी पड़ती है तो वो भी ससुराल वाले ही तय करते हैं कि हमें कितना देना है, सास को कितने की साड़ी देनी है, ससुर को क्या देना है, वो सब ससुराल वाले ही तय करते हैं। यार एक जमाने में लड़का बारात लेके आता था, अभी टीए बचाने के लिए ट्रैवल कॉस्ट बचाने के लड़की वाले को जाना पड़ता है। लड़के वो गुजरात में मैंने बहुत देखा है कि लड़की वाले को सही बात है। हाँ, क्योंकि पूरा जो खर्चा है ट्रेन का प्लेन का कुछ भी तो वो बचाने के लिए मैम वो स्लाइड्स स्लाइड बराबर
स्लाइड्स भी चेंज नहीं हो रहा है कमर में। हाँ नहीं हो रहा है। शालिनी जी आप अभी बताएंगे कि आपकी सुरक्षा संस्था ने किस तरह से दहेज के सवाल का एक मुकाबला किया है और लखनऊ का आपका अनुभव, क्योंकि अभी हमें मुंबई का ख्याल आ गया, महाराष्ट्र में क्या हो रहा है वो हमने जाना, गुजरात का एक पूरा चित्र हमें मिला, दिल्ली में तो बहुत ही बड़ी लड़ाई जो 1977 से ही हम देखते हैं कि बहनों ने दहेज विरोधी अभियान शुरू किया था, और अभी उत्तर प्रदेश में लखनऊ में आपका क्या अनुभव है उसके बारे में बताएंगे। Over to Advocate Shalini Mathur, who is working in Suraksha. It's a providing support to institutional support to women in distress. And what has been your experience, your organization's experience of dowry harassment, and in what way you have provided support to women? Vibhuti, मेरा थोड़ा रहा है तो वो मैं क्या finish कर सकती हूँ? Hello. विभूति मैम योर ऑन म्यूट। विभूति मैम आप म्यूट पर चले गए। Alvin, there is going to be second round also for all of you, that what all you have done. Okay, fine. So you are in okay. What are the alternatives you have suggested and in what okay, so I can mute ma'am. हमने विकल्प खड़े किए हैं और इसकी वजह से लोगों बहनों के जीवन में किस तरह से आत्मसम्मान की भावना और उन्होंने शालिनी जी हाँ Hello, are you there? Shalini ji, can you unmute yourself? Hello? Shalini ji, are you there? Ma'am, I will contact. Now, Celine, you are the only lawyer and you have been very much active in a lot of social causes. And as a lawyer, what's your experience? And now you are the only representative from southern part of Shala. The advocate Celine is in Bangalore. And I would like your opinion, both about the legal aspect as well as the how to combat evil of dowry. Thank you, Dr. Vibhuti ma'am, and thank you, IMPRI, for this platform and this opportunity. I'd like to start my presentation by sharing my screen. So I would like to mention to everyone this, that my presentation would be very technical. So, and it will be very legal also. And I'd be very happy to answer all the questions that are coming my way. So I'd like to start first with the definition. Make it full screen. It is in working mode. Make it a slideshow mode. Yeah. Is this better? Yeah. Okay. So first I'd like to cover the definitions over here. There are two aspects over here that we need to understand. One is dowry, which is clearly illegal in our country that we have already discussed. Dowry ek illegal pratha hai, ye hum sab log abhi jante hai iske bare mein because of the many speakers who have spoken, as well as we all know it is a social evil. Humko malum hai ki ek gair kanuni pratha hai. लेकिन एक और एक एस्पेक्ट है डाउरी के साथ जिसको हम स्त्री धन बोलते हैं, एंड स्त्री धन इज मोर डेल्ट विद अंडर द हिंदू सक्सेशन एक्ट. अब स्त्री धन वो चीज है जो माता पिता या लड़की के घर वाले अपनी खुशी से अपनी सहमति से बेटी के लिए देते हैं, बेटी के हाथ में देते हैं. और अक्सर ऐसा होता है कि अगर वो लड़की बहुत छोटी है उम्र में, थोड़ी नासमझ है, इमेच्योर है, तो वो लोग लड़की के सास को या उसके घर वालों को उसके हाथ में दे देते हैं ये कह के कि ये सिर्फ उस लड़की की जायदाद है, दिस इज हर शेयर इन हर मैटरनल फैमिलीज प्रॉपर्टी. तो यहाँ पे हमको ये समझना होगा कि डाउरी वो चीज है जिसमें लड़के वाले डिमांड करते हैं, और स्त्री धन वो चीज है जो लड़की के परिवार वाले खुशी खुशी से दे देते हैं. सो सजा है डाउरी के लिए और स्त्री धन के लिए कोई सजा नहीं है, बिकॉज इट इज प्राइमरीली समथिंग दैट इज गिवन आउट ऑफ लव एंड अफेक्शन टू द गर्ल. डाउरी प्रोटेक्शन एक्ट इज नॉट वायलेटेड इन दीज थ्री सिनेरियोस, जहां पे स्त्री धन दिया गया हो जिसमें कोई प्रेशर ना हो, कोई डिमांड ना हो, और दूसरा अगर जो गिफ्ट्स दिए जा रहे हैं लड़की के तरफ से, लड़के वालों की तरफ से ड्यूरिंग द रिसेप्शन या बिफोर वेडिंग एंड आफ्टर वेडिंग जो खुशी खुशी से दिए जाते हैं, जिसका एक लिस्ट बनाया जाता है प्रॉपर तरीके से, तो उसे भी डाउरी नहीं कंसिडर किया जाएगा.
under this act. So the groom's family will also get a copy and the bride's family will also have a copy of who has given what, and you maintain that copy for your own personal use. So that in a way assures that you're not violating the Dowry Protection Act. At the same time, it also shows that these are the gifts which have come on record from various people who have come and attended your wedding. And it no way shows that there was a demand for dowry also at the same time. Now, we'll talk the technical aspect of my presentation, which is the legislations and provisions of law. Agar dowry harassment ho raha hai, ya kisi se dowry ka demand kiya ja raha hai, to hum, humare desh mein kaun se niyam hai, kaun se kanun hai, jisko hum invoke kar sakte hai to seek justice and probably some reprieve and maybe even claim damages. To sabse pehla to hai Dowry Prohibition Act 1961. Usme section 3 hai, jisme agar aap demand kar rahe dowry ki, ya aap kisi ko de rahe dowry, तो उसके लिए क्या सजा है वो भी दिया गया है. 5 साल है अलोंग विथ 15,000 फाइन, और अगर डाउरी का अमाउंट 15,000 से ज्यादा है तो दैट फाइन कैन आल्सो बी स्लैप्ड ऑन टू द पीपल हु आर टेकिंग एंड गिविंग डाउरी. तो डाउरी देना और लेना दोनों भी एक कानूनी जुर्म है अकॉर्डिंग टू सेक्शन 3. सेक्शन 4 डाउरी डिमांड, आप सिर्फ मांगोगे या फिर कभी भी आपने ऐसे ही एक यू नो इट्स नॉट नेसेसरी कि लड़के के मम्मी डैडी या लड़के ने मांगना चाहिए, लड़के का कोई रिप्रेजेंटेटिव जैसे कि कोई मैरिज ब्रोकर भी ऑन बिहाफ ऑफ द बॉय और द ग्रूम डिमांड्स डाउरी, दैट ऑल्सो इज अ पनिशेबल ऑफेंस अंडर दिस पर्टिकुलर एक्ट. और उसकी सजा है 6 months to 2 years डिपेंडिंग ऑन व्हाट द मैजिस्ट्रेट डिसाइड्स अलोंग विद 10,000 रुपीज फाइन. सेक्शन 4A बैन ऑन एडवर्टिजमेंट. अभी ये बैन ऑन एडवर्टिजमेंट क्यों है इस सेक्शन इस एक्ट में, मेनली बिकॉज बहुत सारे लोग जब एडवर्टाइज करते हैं प्रपोजल के लिए तो वो लोग कास्ट के बारे में डालते हैं, सोशल स्टेटस के बारे में डालते हैं, और ये भी डालते हैं कि उनको क्या एक्सपेक्टेशन है, जिसमें वो लोग डाउरी के बारे में भी डालते हैं. तो उस चीज के लिए सजा बहुत सजा भी है उसके लिए, इट इज अगेन 6 months to 5 years एंड फाइन एक्सटेंडिंग अप टू 15,000. सो एनी काइंड ऑफ एडवर्टिजमेंट ऑफ डिमांडिंग डाउरी टू अट्रैक्ट अ सर्टन काइंड ऑफ एन अलायंस फ्रॉम अ सर्टन इकोनॉमिक स्टेटस ऑफ द सोसाइटी, दैट इज ऑल्सो अ क्राइम. और उसके अलावा इंडियन पीनल कोड 1860 में 304 सेक्शन 304B टॉक्स अबाउट डाउरी डेथ, विच इज अ वेरी सीरियस ऑफेंस. उसका पनिशमेंट है 7 years टू लाइफ इंप्रिजनमेंट एंड द अथॉरिटी टू एडजुडिकेट ऑन द मैटर आफ्टर अ पुलिस FIR इज डन इज द एडिशनल सेशंस कोर्ट एंड द अथॉरिटी अबाउट दैट. सेक्शन 498A जो बेसिकली इट डील्स विद क्रुएल्टी, क्रुएल्टी मीनिंग एनी काइंड ऑफ क्रुएल्टी, एनी काइंड ऑफ हरासमेंट, इट कुड बी verbal, emotional, mental, economic, sexual, physical abuse, that this word cruelty covers all kinds of abuse and all kinds of violence. And it also covers the kind of abuse and violence that a woman suffers when there is a demand for dowry. So even that section can be invoked. Aur uske liye saza hai 3 saal plus fine. Iske alawa, Dowry Protection Act, Dowry Prohibition Act as well as Indian Penal Code के अलावा हमारे पास है Domestic Violence Act, ये भी invoke किया जा सकता है. The Protection of Women from Domestic Violence Act 2005, ये act की खासियत ये है कि इसमें आपको protection order मिलता है, residence order मिलता है. अक्सर dowry harassment के cases में हमने देखा गया है कि लड़की अगर dowry नहीं लाती तो उसको और उसके बच्चे के समेत उसको घर से बाहर निकाल दिया जाता है. So at that time you can under this act you can demand for a residence order and you can also demand for protection order so that you can be protected from any kind of harassment. Iske alawa, the fact that dowry harassment is also considered as domestic violence has been clearly defined in section 3, which means the other provisions of this act can also be invoked if the woman and her children are seeking some kind of support in while they are in distress. Iske alawa, I'd like to share about the NCRB data, National Crime Reporting Bureau data. इसमें मैंने 3 साल का डेटा प्रोजेक्ट किया है स्क्रीन में अंडर डिफरेंट सेक्शंस, सेक्शन 498A, सेक्शन 304B डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट एंड डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट एज वेल एज अबेटमेंट ऑफ सुसाइड. तो इसमें आप देख सकते हैं कि नंबर्स काफी स्टैगरिंग है. इनफैक्ट सबसे ज्यादा आप अगर आप क्लोजली देखेंगे तो ज्यादा केसेस है 498A के तहत और डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट
के तहत. तो ऑल्सो द नंबर्स ऑफ डाउरी डेथ आर क्वाइट स्टैगरिंग इन आर कंट्री एंड वॉट वी सी इज दैट देर इज अ डाउनवर्ड ट्रेंड बट it is not a remarkable number that we can say a lot about saying that the act is doing really well. What it only affirms is that this practice is still prevalent in our country and for some reason there is no stigma attached to it, rather there is status attached to it. You know, giving and taking dowry has become as a matter of status. Now, as you can see projected on the screen, there is a topic of abetment of suicide. Now, of course, over here, the data that is the numbers that are being projected under this is not necessarily suicide that a woman attempts because she is harassed of being harassed for dowry. A woman can attempt suicide for several other reasons also. So there is a certain gap in the NCRB mode of collection of data, and that is mainly because the NCRB classifies the crimes by using principal offense rule. Whoever commits an offense or aids, abets, counsels, commands, induces, or procures its commission is punishable as a principal offense. So basically, isme abetment of suicide, it's not necessary the cases are all of married women who have been harassed. But at the same time, there is another aspect wherein we are unable to collect data, which is criminal intimidation, which is under section 506. I didn't project this data because there is a glitch over there too, because criminal intimidation invariably happens when a woman reaches a certain point in her marriage wherein she is not able to satisfy her matrimonial family members with the dowry demands. So even the woman's family members get harassed, they are also being criminally intimidated and all those, and harassed continuously. So that data, that bifurcation of data is not available in the data. However, those are also aspects associated with dowry harassment. So it's not just death and verbal and mental and emotional abuse, but even the family members of the bride also suffer a lot. There is always a immediate threat of threat to the life of the woman and even her children. There is criminal intimidation of her family members as well. Now, when it comes to administration of justice, so under Dowry Prohibition Act, the moment there is a complaint made to the police, whoever is the jurisdictional police station available in that place, there is an arrest which does not require a magistrate issued warrant. Plus, it is a non-bailable offense, which means you cannot take bail at the police station. You will have to go to the magistrate and make bail. It is a non-compoundable offense, which means if at all you are proven guilty, whatever is the extent of the law to which you are being tried, you will be subjected to the penalty as well. They will not reduce the penalty at any cost. There has to be a complaint made to the police station, and the court would primarily be metropolitan magistrate in these metropolitan cities such as Bangalore, Delhi, and Mumbai, and JMFC, Judicial Magistrate First Class. These are the authorities in the district courts in the tier 2 and tier 3 cities as well as villages. Now, how do you go about proving that dowry demand has happened or dowry harassment has happened? The Evidence Act has got two sections, section 113A and 113B. Now, 113A talks about presumption as abetment to suicide by a married woman. Why? Because she was being harassed or there was cruelty, she was being subjected to some sort of cruelty. This section can be invoked to prove that a woman was being harassed for dowry as well, and not just any other form of cruelty also. Section 113B, presumption as to dowry, that's another section which is there in the Indian Evidence Act, which can be used to support that if a woman's death has happened due to dowry death, how do you prove it? Provided you have evidence or you can establish that there were circumstances which were so bad that the woman was left with no other choice but to commit suicide, because the kind of harassment that she suffered was something that her family member knew, the people in the groom's family or the husband's family knew about it, the relatives and the neighbors or the people who are working along with the deceased married woman also knew about it. Here's the interesting aspect of Dowry Prohibition Act, the burden of proof. It's very important in law to
to, you know, how do you prove a case, or who has to really prove a case? So even if a harassed woman goes and files a police complaint, which becomes an FIR, which reaches the court, the burden of proving the fact that the husband didn't demand dowry lies on the husband, on the respondent and his family members who have been accused in the complaint. So the good part of this law is it is very empathetic and supportive towards the complainant, that is the married woman. So as per section 8A, the burden of proof lies with the respondent. Now there are some case laws that I have here that I'd like to discuss with you all. Hemchand versus State of Karnataka, it's a 1995 case. In this, the Supreme Court have said that irrespective of the fact whether the accused has any direct connection with death or not, he shall be presumed to have committed dowry debt provided the ingredients of the section have been proved. The ingredients primarily being that the death of the wife concurrently found to be unnatural by strangulation or some, or maybe, you know, she died in circumstances which cannot be proved by any autopsy. And at the same time, there was demand of dowry. And also, if there is evidence that there was cruelty on part of the husband. So the presumption which is made under Section 113 of 13B of Evidence Act will be held against the respondent or the husband who's been accused in this case. In Gurbachan Singh versus Satpal Singh, in this case, the Supreme Court again felt that the circumstantial evidence showed that the wife was compelled to take the extreme step of committing suicide, as the accused person had subjected her to cruelty by constant taunts, maltreatment, and also by alleging that she had been carrying an illegitimate child. Such strong kind of abuse, mental and emotional abuse from the members who are supposed to be her family members, is something which was very difficult for the married woman to bear, and that is the reason she committed suicide. Within court was forced to consider all the evidence under Section 113B of the Evidence Act, which was in favor of the deceased lady and against the respondent husband. Another case, Shanti versus State of Haryana. This, in this case also, Supreme Court said, in a case where the parents and the brother of the victim girl were not informed of the death and the accused hurriedly cremated the body without really allowing any option for autopsy, the presumption was held and attracted that this was a dowry death. So Section 304B can be attracted when you can prove all these circumstances and situations with supporting evidence, such as proving demand of dowry, harassment, cruelty, and all those things. I'd like to also, this is just about my presentation, but I've been listening to many of the speakers over here. I will stop my presentation here. And I would like to say that what I have experienced being in South India, in Bangalore, is that the way how dowry gets demanded here is totally different. It is more from the perspective of status. So if you belong to a certain economic status, your husband belongs to a certain economic status, it is expected that you bring something. So it becomes a pressure on the girl's family to live up to or match up to the status, the social status of the husband. So it is a matter of pride. It is a matter of status. And yes, if you have more than one, daughter-in-laws in the house, there is always a comparison, and usually it is done by the mother-in-law. And those are the kind of complaints that I get also from my clients. And one other type of harassment and complaint I have seen is this one lady, she got married through shadi.com it so happened she clearly said that I don't come from a very strong economic background, and yet the man chose her, her husband chose her, and they got married. But the mother-in-law said that she, in the initial few years of the marriage, there was harassment with respect to her caste, as well as her economic background, and the fact that she didn't get any dowry. And there was constant comparison between my client as well as her
sister-in-law also, that she brought in a lot of money and she is highly qualified, she has a fantastic job and all those things. So there were a lot of comparisons and all that, and because of that the sister-in-law was not asked to work at home, while my client was asked to do all the household work, and they didn't keep a maid also because this lady used to do all the work and that was expected out of her considering she was coming from a certain caste and a certain economic background. So she was completely gaslighted. So what I understand is that the demand of dowry in South, what I have seen, is more from the perspective of gaslighting rather than being positioned as an illegality. You know, it is a status symbol wherein, if you belong to a certain caste or a certain economic background, you're expected to get that kind of wealth into your husband's family. That is the trend that I have seen. And also the fact that, if a woman is not so good looking, it doesn't have the right fair complexion, then she, despite having qualifications, she ends up getting married to a man who may not be someone that anyone would think that she should get married to, because she is qualified, the guy is probably not, still the marriage happens primarily because the girl, it doesn't have the right kind of complexion. So the expectation from her is she has to get more money, because to compensate for her bad looks, alleged bad looks. So that is another trend that I have seen in South India. But here again, there is, though it is an illegality, but still it is the way how people demand it is from the perspective of status and attacking people's personal pride. You should be able to give it because it's a matter of pride. Yeah. Thank you, ma'am. Yeah. So now I think Shalini ji, you are there. So please share your experiences of Suraksha and in what way your organization has combated dowry as well as provided support to the survivor. Thank you. Thank you, Vibhuti ji. हम लोगों ने ये organization बनाया था 1984 में और इसका नाम रखा था सुरक्षा और सुरक्षा anti dowry organization. तो हम लोगों को कहा गया कि नहीं एंटी डाउरी डिमांड ऑर्गेनाइजेशन रखिए, क्योंकि तब तक 85 में जब तक हमने काम शुरू किया, हमारा इन सेंट्रल गवर्नमेंट की मदद से चलने वाला पहला परिवार परामर्श केंद्र हम चला रहे 1985 से. तो हमने संस्था का नाम रख पाए सुरक्षा दहेज मांग विरोधी संस्था. मैं दो तीन चीजें हाईलाइट करना चाहूंगी. एक तो लॉ और एक नॉर्थ इंडिया में जिस तरीके से ये परंपरा चली है और जिसके फलस्वरूप मैं अब देख रही हूं कि शादी की उम्र सरकार कह रही है कि 21 साल कर दो, लेकिन आप अपने पांव पे खड़े हुए लड़के और लड़कियों से पूछिए, वो 35-40 साल की उम्र तक शादी करना नहीं चाहते. जिस तरीके से इसका स्वरूप बदलता चला गया है. तो जब हमने काम शुरू किया था तो 5-6 लोग आते थे केसेस लेके, छुप के आते थे, किसी को पता ना चल जाए, किसी को बताइएगा मत, और साल भर में 6 आते थे. अब एक दिन में 6 आते हैं और 1000 केस आ जाते हैं. हम पुलिस के साथ भी काम करते हैं, पुलिस के ऑफिस में भी बैठते वगैरह. जो डाउरी का सिस्टम है, मैं उसको देखती हूँ कि जो हम लोगों का पेट्रियार्की, तो ये हुई कि आपने पितृसत्ता, आपने शिक्षा सत्ता और संपत्ति पुरुष के थ्रू चलती है. एक हुआ स्त्री विरोध, मिसोजिनी. ये एक तरीके की मिसोजिनी चीज है कि जो चीज गिफ्ट के रूप में माना जाना चाहिए कि शादी के वक्त सब लोग आए और सबने यंग कपल को, किसी ने पलंग दिया, किसी ने मिक्सी दी, किसी ने टीवी दिया कि वो उनका घर बस जाए, उसकी जगह, या हम ये माने कि हम लड़की को कुछ नहीं दे रहे हैं, संपत्ति में हक नहीं दे रहे हैं, तो हम इसके विवाह के समय इसको कुछ दे देते हैं, स्त्री धन के रूप में रखा जाएगा. लेकिन ये चीज ऐसी नहीं चल रही है. पिछले 30 सालों से मैं देख रही हूँ, जब हम लोगों ने सोचा था कि जैसे जैसे लोग शिक्षित होते चले जाएंगे तो वो अपनी पसंद से शादियां करेंगे और शिक्षा के साथ साथ ये सिस्टम खत्म हो जाएगा. लेकिन जो मैंने नॉर्थ इंडिया में देखा है, और मैं कई स्टेट्स में भी जाती रहती हूँ, अपने यहाँ भी लगातार ये काम देख रही हूँ, जितनी ऊंची जात, जितनी ऊंची डिग्री, जितनी ऊंची नौकरी, उतना ज्यादा दहेज.
अगर लड़का आईएएस ऑफिसर है जिसको कल मैजिस्ट्रेट बन के बैठना है, वो 5 करोड़ से 10 करोड़ रुपए ले लेता है। मैंने व्यक्तिगत रूप से ऐसे जने को जानती हूँ जिसने 5 करोड़ रुपए लिए और उनकी शादी 5 दिन भी चलेगी कि नहीं चलेगी ये पता नहीं, क्योंकि जिनके ध्यान से लेन देन होके ये विवाह हो रहे हैं उनमें लड़की भी उसी तरीके से घमंड से लेके आती है कि मैं इतने बड़े बाप की बेटी हूँ। तो लोग आपस में एडजस्ट कैसे करेंगे, उनकी इंटरेस्ट क्या है, उनकी रुचियां क्या है, उनकी कंपैटिबिलिटी क्या होगी। तो एक और तो हम अपनी लड़की को बीए की जगह लोग बीडीएस करा देते हैं, बीए की जगह लड़के को इंजीनियरिंग में डाल देते हैं जैसे तैसे, कि जब हम 10 लाख रुपए इंजीनियरिंग की डिग्री ले आएंगे तो हम 1 करोड़ रुपए दहेज ले लेंगे। तो ये एक तरीके का सिस्टम बना है जो बहुत बार्टर सिस्टम है, ये दहेज मांगना नहीं, ये लड़के का मूल्य लगाने जैसा हो गया है। हम जब अपने यहां से पूछेंगे कि कितने केसेस आए जिनमें डाउरी की शिकायत की गई थी, तो ये इतना मान लिया गया है कि लड़की पैदा हुई थी तो डाउरी तो देनी ही पड़ेगी। तो अब लोग कहते हैं कि नहीं नहीं डाउरी प्रॉब्लम नहीं है, गालियां देता है ये प्रॉब्लम है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है ये प्रॉब्लम है, कमाता नहीं है ये प्रॉब्लम है, झूठ बोल के शादी की थी ये प्रॉब्लम है, पैसे का लेन देन वो तो मैडम होता ही है। तो वो होता है, तो आज भी जिसकी हैसियत 50,000 की है वो 5 लाख खर्च कर रहा है, जिसकी 5 लाख की है वो 50 लाख खर्च कर रहा है, जिसकी 50 लाख की है 5 करोड़ खर्च कर रहा है। और मैं इतने साल से काम करते करते मैंने ये देखा कि आज भी जो भारतीय समाज में एक ऐसी स्टडी भी कराई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, वो इस वक्त मेरे हाथ में नहीं है, गवर्नमेंट ऑफ यूपी ने, कि कितने लोग गरीबी की रेखा के नीचे थे कितने ऊपर थे। जितने लोग गरीबी की रेखा के नीचे थे और उनको किन्हीं प्रयासों से ऊपर ले आया गया, अगले ही एक साल में वो गरीबी की रेखा के नीचे फिर चले गए। तो उनमें पहला कारण था कि घर में कोई बीमार पड़ा था, दूसरा कारण था कि घर में शादी थी। तो एक ये जो स्टेटस की बात की गई कि जिसमें ये कहा गया कि हम शादी में ये देंगे ये देंगे ये देंगे, और दूसरी बात ये कि हम 2000 लोगों को खाना खिलाइएगा और 5 स्टार होटल में खाना खिलाइएगा। तो इतनी एजुकेशन के बावजूद हमारा समाज ये बात समझ नहीं पा रहा है, गरीब से गरीब से लेके अमीर से अमीर तक शादी के वक्त के लिए बचाने के कारण महिलाएं 3 सूती धोतियों में 4 सूती धोतियों में जिंदगी काट रही हैं। आज भी समाज में ये है, जो आदमी मारुति 800 खरीद सकता है वो स्कूटी पे चल रहा है कि लड़की को दहेज देना है, और जो होंडा सिटी चला सकता है वो मारुति 800 में चल रहा है कि लड़की को दहेज देना है। उस दहेज से आप किसी की खुशियां खरीद पाएंगे कि नहीं खरीद पाएंगे, आप इंश्योर कर पाएंगे कि वो पैसा कहाँ चला जाता है? क्योंकि मैंने शादी के बाद देखा कि किसी को भी मैंने रिच होते आज तक देखा नहीं दहेज के पैसे से, क्योंकि जब भी वो लोग समस्या लेके आते हैं तो पुरुष कह देता है हमने एक भी पैसा लिया नहीं, औरत कहती है कि हमारे लाखों करोड़ों रुपया दिया गया। एक आध चीजें कभी कभी हमारे पास सिर्फ जिसको क्या कहते हैं सबूत के रूप में आती है कि अगर कोई कार या मोटरसाइकिल दी गई उसका पेपर इसके नाम है उसके नाम है, नहीं तो ये सारा ट्रांजैक्शन ब्लैक में होता है। और इसके बारे में कोई सरकार चाहे किसी भी पार्टी की हो कुछ भी जरा भी सीरियसनेस के साथ इसके बारे में काम नहीं कर रही। अभी क्या हुआ है कि शायद सुप्रीम कोर्ट ने कहा था या पता नहीं किस वजह से उत्तर प्रदेश में डिपार्टमेंट ऑफ वुमन एंड चाइल्ड से कहा गया कि आप स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बनाइए, तो उसकी कमेटी में मुझको भी रख लिया गया, तो मैं भी उसकी कमेटी में हूँ। उस चक्कर में मैंने ये डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट को निकाला दोबारा और दोबारा पढ़ा और उसके स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बनाया। एक तो इन लोगों ने कोई प्रोटेक्शन ऑफिसर वगैरह ये सब कुछ बनाया ही नहीं है, एक डाउरी प्रोहिबिशन ऑफिसर है जिसको खुद ही नहीं पता है कि मैं डाउरी प्रोहिबिशन ऑफिसर हूँ, तो है ना। तो ये वाली बात कही गई कि मैंने तो उसमें ये सजेस्ट किया है कि आप कम से कम पर केस के हिसाब से उनको कुछ अलाउंस रखिए, कुछ व्हीकल दीजिए, कुछ तो करिए, क्योंकि वो लोग जाते नहीं है, केस वर्क होता नहीं है। तो जब मैंने डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट को दोबारा पढ़ा तो मैंने ये देखा कि 1961 में जो एक्ट मैम ने बहुत अच्छा बताया इससे पहले जो एडवोकेट मैम बोल रही थी, 61 में जो एक्ट बना था उसमें लिखा था दहेज लेना देना मना है और इसकी सजा होगी, ठीक है। 1985 में ये कहा गया कि दहेज देने वाले को भी सजा होगी, दहेज लेने वाले को भी सजा होगी, और अगर लिस्ट बना लो तो किसी को सजा नहीं होगी। तो अगर मैं ये मान के चलती हूँ अगर मैंने किसी को 100 करोड़ रुपए दिए और उसने मुझसे 100 करोड़ रुपए लिए और हमने 100 करोड़ रुपए लिख दिए तो हम में से किसी को सजा नहीं होगी,
और हम सब जानते हैं कि कोई भी ये ट्रांजैक्शन लिखित में तो होता नहीं है पहले। दूसरी बात, मैं शादी में 5 करोड़ लूंगी या 50 लाख खर्च करूंगी या 5 लाख या 50 हजार, इसका क्या सबूत है कि मांगे गए थे? मतलब इस चीज का तो कोई सबूत कहीं है ही नहीं है कि कोई चीज मांगी जाए, क्योंकि ना तो लिखित डॉक्यूमेंट होता है, ना किसी स्टैम्प पेपर पे लिखा जाता है, ना कुछ रिकॉर्डिंग होती। मतलब इसको रिकॉर्ड करने का कोई तरीका ही नहीं है कि हम ये कहें कि मांगा गया था। और अगर बिना मांगे हमने दे दिया था तो वो पनिशेबल है ही नहीं। तो सच बात यह है कि ये इतना टूथलेस लॉ हो चुका है कि डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट अगर आप अकेला लगाना चाहेंगे कि हमसे दहेज मांगा गया और हमें लिया गया और हम कम ला पाए इसलिए हमें प्रताड़ित किया गया, तो सिर्फ अगर आप ये 3/4 दहेज प्रतिषेध अधिनियम से आप जीतना चाहें केस, तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो इसलिए मैं उसमें एसओपी में भी लिख रही हूँ कि आप इसको 498A के साथ ही पढ़िए, क्योंकि कोई भी व्यक्ति आएगा तभी जब उसे प्रताड़ित किया जा रहा होगा। मतलब शिकायत तो कोई व्यक्ति पुलिस के पास या सरकार के पास या मैजिस्ट्रेट के पास तभी करेगा जब उसको प्रताड़ित किया जा सकता हो। तो ये इम्प्लाइड मान के चलिए कि प्रताड़ित किया जा रहा है। तो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट और 498A के बिना तो दहेज प्रतिषेध अधिनियम का कोई मायने ही नहीं है। कहां शादियां? अच्छा, डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट में ये कहा गया है कि जो डाउरी प्रोहिबिशन ऑफिसर के क्रियाकलाप हैं उसमें कहा गया है कि आप इसके विरुद्ध प्रचार करिए, आप जानकारी बढ़ाइए, और जहां ये हुआ, लेन देन हो रहा हो, उसको इंटरसेप्ट करके रोकिए। लेकिन हमने तो ऐसा होते हुए कहीं सुना ही नहीं है। तो मुझे लगता है कि आज हम आपसे बहुत अच्छी बात है कि हम विभूति जी के साथ हैं और इतने सारे लोग बैठे हैं कि हम सब मिलके या तो एक लिख के इनको दें कि ये, क्योंकि एक्ट के अंतर्गत ही दिया हुआ है कि एक्ट के अंतर्गत दिया हुआ है तो ये डाउरी प्रोहिबिशन ऑफिसर को अलाउंस दे अलग से, या तो अलग से नियुक्त करें या इसको अलग से पर केस अलाउंस दे और आने जाने का अलाउंस दे, ताकि जाके जांच के लिए जा तो सके। वो अपनी स्कूटी पे कैसे जाएगा? वो जाता ही नहीं है, और आदमी के साथ जाता है जिसके वो आदमी अपने पक्ष पे केस करा लेता है। तो ऐसे में ये की करे, और जो ये वाला उसका है कि इसके बारे में प्रचार प्रसार करे और इसको रोके, इसके लिए अधिक से अधिक कार्यशालाएं, वन ऑन वन चीजें, और खास करके लड़कों के साथ उनके गार्जियंस के साथ, गांव में मदर्स मीटिंग के साथ। मतलब जो हम लोग कर रहे हैं एनजीओ के स्तर पे, वो बहुत ही छोटा स्तर है। हमारी आउटरीच क्या है? 10,000 होगी, 1 लाख होगी। जब हमें 130 करोड़ से डील करना है, जिनमें कम से कम 100 करोड़ लोग डाउरी से पीड़ित हैं। दूसरी चीज मैंने ये देखी, जो PCPNDT एक्ट पे जब काम कर रहे होते हैं, तो मुझे लगता है कि कन्या भ्रूण हत्या, जितनी बार मैं वर्कशॉप करती हूँ, जितनी बार मैंने सेल्फ स्टडीज करी है, उतनी बार ये आया है कि अगर दहेज ना हो तो 100 में से 90 कन्या भ्रूण हत्या रोकी जा सकती है। ये जवाब सब लोग देते हैं, और वो लोग एडवर्टाइज भी इसका, जो एडवर्टाइजमेंट भी करते हैं, सॉल्यूशन टू सेक्स सिलेक्शन इज अ सॉल्यूशन टू डाउरी प्रॉब्लम, दहेज की समस्या का निवारण बेटी को गर्भहत्या कर दो। तो इसी तरीके के जो डायग्नोस्टिक सेंटर से उनके जो एडवर्टाइजमेंट रहती है, उनकी जाहिर खबर होती है, वो ऐसी होती है, जबकि इसकी उल्टी होनी चाहिए। दहेज समस्या खत्म कर दो तो कन्या भ्रूण हत्या नहीं होगी। इट इज सो सिंपल। तो अगर आप दहेज के ऊपर उतनी जोर से बैन लगाते, मैं तो कभी कभी सोचती हूँ, जब हम लोग छोटे थे तो इंदिरा गांधी ने एक बार कुछ गेस्ट कंट्रोल ऑर्डर लगा दिया था और ये कह दिया था कि 100 से ज्यादा लोग खाना नहीं खाएंगे, और जो खाना खाएंगे वो सिर्फ चिप्स और दूध की मिठाई खाएंगे और अन्न नहीं खाएंगे। तो मैं सोचती हूँ कि अगर इस प्रकार का, जैसे लॉकडाउन से हम लोग गुजर चुके हैं और हम लोग को ये पता है कि अगर सरकार की तरफ से कोई बहुत पक्की सी कड़ाई से नियम पालन करवाया जाता है, तो अगर सरकार ये कह दे कि हम, ये एक बहुत विकट समस्या है जिसकी वजह से तो इतने ही गेस्ट बुलाए जाएंगे और इतना ही खाना खिलाया जाएगा, चाहे आप कोई भी हो, तो हो सकता है इसका कुछ सोल्यूशन निकले। दूसरी ओर क्या होता जा रहा है कि मैरिजेस टूट रही हैं बहुत ज्यादा। हम ये देखते थे कि जब शुरुआत में 85-86 में शुरू किया था,
तो वो जल जाती थी, अपने में आग लगा लेती थी, पड़ोसी को पता नहीं चलना चाहिए था, दीदी किसी को बताना मत, ये वो फलाना। और हम लोग भी जब जाते थे तो जजेस हम लोगों से कहते थे कि आप लोग क्यों घर तुड़वाने पे तुली हुई हैं और ये वो। हम लोग तब उन केसेस लेके जाते थे जो मरने के लिए बैठी होती थी, हम कहते थे कि इसको मरने से बचा रहे हैं। तो जो तलाक ले लेंगे या अलग हो जाएंगे ये तो कोई सोल्यूशन था ही नहीं, है ना। अब चीजें बहुत जल्दी जल्दी बदली है, खास करके अब इसका उदारीकरण से कोई सीधा सीधा संबंध है कि नहीं है ये मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे ये दिखाई दे रहा है खास करके उत्तर भारत में, उत्तर भारत में इंडस्ट्री तो है नहीं कुछ, अपना लखनऊ कानपुर यहाँ पे कोई इंडस्ट्री तो है नहीं। हमारे यहाँ के जो जो बच्चे नौकरी पाते हैं वो कहाँ जाते हैं, वो जाते हैं बॉम्बे, वो जाते हैं बैंगलोर, है ना, और वो साउथ चले जाते हैं, चेन्नई चले जाते हैं। तो मैंने देखा कि जो जो गए उन्होंने अपनी मर्जी से, किसी ने मद्रासी, किसी ने बंगाली, किसी ने पंजाबी, किसी ने गुजराती, अपनी अपनी शादियां कर ली, वो लोग तो गई बच थोड़ा सा, जो यहाँ रह गई वो इसी चक्कर में फंस गई क्योंकि उनकी शादियां अपनी जाति और धर्म के हिसाब से तय होंगी, लेन देन उसी हिसाब से, पापा ये कह रहे हैं, फूफा जी वो कह रहे हैं, मम्मी वो कह रहे, उस चक्कर में वो फंस गई और वो निकल नहीं पाई। तो मैंने ये देखा कि जो जो यहाँ से चली गई और जिनकी ज्योग्राफी बदल गई, तो जिन्होंने ज्योग्राफी बदली उनकी तो थोड़ी सी भविष्य बदला है, बाकी इस क्रम में से निकल नहीं पाए हैं। तो मैं ये महसूस कर रही हूँ कि जो अब यहाँ पे रह गई हैं और यहाँ पे काम भी कर रही हैं, क्योंकि लड़का जो कमा रहा है वो ही लड़कियां कमा रही हैं, ज्यादा नौकरियां ऊंची तो नहीं है, मतलब 10,000 से लेके 40,000 50,000 तक की नौकरियां लोगों के पास में अभी हैं। जिनके पास भी हैं वो आते ही सबसे पहले कागज पटक के कहेंगे मैडम हमें तलाक करा दो, हमें नहीं रहना। और हम लोग हमेशा ये कहते हैं, हमारे काउंसलर्स की भी ये ट्रेनिंग है कि एक बार बात करके तो देखो, उससे पूछो तो सही, इससे जानो तो सही, इसको बीच में डालो, उसको बीच में डालो, है ना, कहीं ऐसा ना हो कि तुम अभी किसी तात्कालिक प्रॉब्लम से ग्रस्त हो इसलिए लड़ रही हो, अलग होगी क्या होगा। लेकिन ये कि उसका आंसर लोग ये कहते हैं लड़कियां आजकल बहुत बदतमीज हो गई हैं और लड़कियां जो है वो एडजस्ट करना नहीं चाहती हैं और लड़कियां एजुकेट हो गई हैं तो ये एडजस्टिंग। अब यहाँ पे ये सवाल है कि एडजस्टमेंट क्या होता है, बदतमीज क्या होता है, कमाना क्या होता है। आदमी बदतमीजी इसीलिए तो कर पा रहा था क्योंकि वो कमा रहा था और आप नहीं कमा रही हैं, है ना। तो जब वो भी कमा रही हैं, वो भी कमा रही हैं, अच्छा जो गरीब तबका है उसमें तो हर हालत में आदमी कमा के दारू पी रहा है, औरत कमा के घर चला रही है, तो उनके पास क्या चीज है कि वो उस रिश्ते को बनाए रहें। तो वो रिश्ता भी अब बाहर आने के लिए बहुत तुल गया है कि हमें नहीं रहना, हमें नहीं रहना, क्योंकि अब उसके ऊपर से थोड़ा सा मुझे लगता है थोड़ा सा जो स्टिग्मा था वो थोड़ा सा कम हुआ है। और उसका भी एक बहुत बड़ा रीजन मुझे लगता है ज्योग्राफिकल डिस्टेंस, क्योंकि अगर कोई लड़की लखनऊ में प्रताड़ित हुई है और वो यहाँ से नौकरी करती हुई बेंगलुरु चली गई तो शी डजंट केयर कि यहाँ पे उसके बारे में कौन सी गाथा गाई जा रही है, कौन सी स्टोरी चल रही है, उससे कोई मतलब नहीं है, तो वो अपना थोड़ा सा ठीक हो गया है। तो वो चीज एक तो हमारा ये हुआ कि हमारा जो कानून है बहुत फ्लॉड है तमाम एसओपी बनाने के बावजूद, और वो जो एसओपी बनेंगे उसमें हम सबको ये चीज डालनी चाहिए। दूसरी बात ये कि जो प्रचार करना है वो लड़कों तक भी पहुंचे, लड़कियों तक भी पहुंचे, और जहां हम रूरल एरियाज में जाते हैं वहां तो तुम्हारा क्या कानून है, तुम्हारा क्या चीजें है, इसकी जरा भी समझ लीजिए भनक तक नहीं है किसी को। बल्कि हम आपको बताएं, अभी एक कोई ब्रिगेडियर है, उनकी वाइफ बहुत बड़ी पढ़ी लिखी है और वो आर्मी वाइफ एसोसिएशन की कुछ हेड वगैरह चलती रहती हैं जगह जगह पे, वो अपनी बेटी को लेके आई कि मेरे बेटी को दामाद बहुत परेशान करता है और पापा को, मतलब ब्रिगेडियर साहब को ये है कि लड़की वापस नहीं आनी चाहिए कि मेरी बदनामी हो जाएगी। 30,000 रुपए महीने के दामाद को दे रहे हैं कि तुम इसको रखो और वो प्रताड़ित। तो मैंने कहा कि क्यों बात है, कहने के वो बच्चा छीन लेगा। तो लोगों को ये नहीं पता है कि बच्चे की कस्टडी माँ को भी मिल सकती है, बच्चे से पूछा जाता है बच्चा 9 साल का है कि 9 महीने का है, ये थी। तो इस चीज की, और तो मतलब जो इतने बड़े इंडिया की हाईएस्ट पोस्ट पे रहने वाले लोगों तक को इतनी जानकारी नहीं है अभी। और दूसरा मैं ये भी कहना चाहूँ कि हर 5वीं शादी हमारे देश में बाल विवाह है। ओके, 2011 के जो जनगणना के मुताबिक 22% इज ओवरऑल चाइल्ड मैरिज का रेट, और ये कोरोना के चलते तो बढ़ गया है। तो ये बच्चियों का तो क्या जीवन
इतनी छोटी उम्र में शादी हो गई तो, और वो प्रश्न भी आया है आप चैट बॉक्स में देखेंगे तो शारदा एक्ट के बारे में जिन्होंने कहा है, तो बाल विवाह का भी यहाँ सवाल आ जाता है कि जो बच्चों को पूछा तक नहीं गया और उनके माँ बाप ने शादी की, वो लड़कियों के साथ ना उनको पढ़ाई का है ना वो आर्थिक रूप से अपने पाँव पे खड़ी है, और ऊपर से ये दहेज के लिए सताना, ये सब। मैं ये बात भी बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं यहीं पे अब यहीं तक पहुंचना चाह रही थी जो मैंने बीच में भी कहा कि अभी ये बात आ रही है गवर्नमेंट की तरफ से प्रपोजल कि सरकार चाह रही है कि शादी की उम्र 18 की बजाय 21 कर दे, हाँ, और कोई पूछ रहा है कि भाई 15 से 21 तक वो क्या करेंगे, तो अभी क्या कर रहे हैं, तो कुछ नहीं करेंगे तो शादी कर लेंगे, तो ऐसे सवाल ये है कि अगर हम एक और कौशल विकास की योजना चला रहे हैं, अब उत्तर भारत में तो कुछ चलती मुझको दिखी नहीं है, बोर्ड तो लगे हुए हैं लेकिन मैंने किसी को कुशल होते देखा नहीं, क्योंकि प्राइमरी एजुकेशन प्राप्त भी जो लोग हैं वो लोग अपना नाम ठीक से लिख पाए, अपना काम ठीक से लिख पाए, उनकी स्पेलिंग ठीक हो, उतना ही नहीं है शिक्षा का स्तर, जबकि काफी काफी ठीक हुआ है, लेकिन उसके बावजूद पूरे इंडिया में ही हालत ऐसी है, कहीं ज्यादा कहीं कम। जब हम ये कहना चाह रहे हैं कि 21 साल की उम्र के बाद शादी करो, है ना, और अभी हम कर रहे हैं 15 पे 16 पे, और किस लिए कर रहे हैं, हमने जिन किसी से भी इस बारे में बात करी, इसलिए रैलियां भी निकाली, बहुत जगह बात करी, जो लोग गांव से शहर में आके लोगों के घरों में बर्तन मलने का और इस तरीके का काम कर रहे हैं और ऐसे लोगों के संपर्क में हैं, उनमें तो क्या होता है कि अपनी मैडम और उन सब के दबाव में वो लोग थोड़ा सा, उनको थोड़ा सा एक्सपोजर हो गया कि जो बम्बई में, दिल्ली में, लखनऊ में ऐसे जगह रह रहे हैं उन्होंने थोड़ा करे, लेकिन जो रूरल एरिया में रह रहे हैं उनको इस बात का बहुत डर लगता है कि ये किसी गलत चक्कर में फंस जाएंगी। तो एक तो लड़के लड़कियों का आपस में इंटरेक्शन होना, फिर इंटरेक्शन का मतलब कभी यहाँ बलात्कार हो जाता है, कभी यहाँ पे उनकी गर्भवती हो जाती है, कभी वो लड़के किसी लड़की के साथ घूम के उसको छोड़ देते हैं, तो इन सब चीजों से जो सामाजिक बदनामी है उससे लोग बहुत डरते हैं। और हम लोग जब वन ऑन वन बात करते हैं कि आपने 13 साल की लड़की की शादी की तो उसको उसका चचिया ससुर छेड़ रहा है या ससुर छेड़ रहा है या पति उसके साथ रह रहा है, हम कैसे इंश्योर करेंगे ससुराल में उसके साथ इस प्रकार की घटनाएं नहीं होंगी, ये हम कैसे इंश्योर करेंगे। लेकिन यहाँ पे ये मानते हैं कि भाई हमारे यहाँ से जाए तो हमारा गंगा नहाना हो गया है, तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। और मुझे ये लगता है कि बहुत सारे बच्चे यूथ, जिसकी बात से मैंने बिल्कुल शुरुआत में कही थी, मैं अब ये देख रही हूँ कि जो जो लोग एजुकेट होते जा रहे हैं, जो जो अपने पांव पे खड़े होते जा रहे हैं, उनमें से बहुत सारे लोग अनमैरिड रहना चाह रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं जो मैरिड कपल हैं वो बच्चों को जन्म देना नहीं चाह रहे हैं, तो हमें इस बारे में रिव्यू करने की जरूरत है कि हमारी हमने मैरिज का स्वरूप कहीं इतना गड़बड़, इतना भयानक, इतना कुत्सित ऐसा तो नहीं कर दिया है कि लोग उसमें पांव रखने से डरने लगे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा इसलिए नहीं होना चाहिए क्योंकि फाइनली जब हम लोग बड़े होते हैं तो हम किसी ना किसी परिवार टाइप की संस्था के साथ तो जुड़ के रहते ही हैं, भले ही हमारे भाई हो, हमारी बहनें हो, हमारे माता पिता हो, हमारे फ्रेंड्स हो, हम कोई ना कोई समूह बना के तो रहते। तो ये जो चीज है कि धीरे धीरे इंटरेक्शन कम होता चला जाना, लोगों का लोनली होता चला जाना, लोगों का शक्की होता चला जाना, तो एजुकेशन हमको वहां तक ले जा रही है। और एक बहुत ही बड़ा समुदाय जो करीब 80% है वो ऐसा है जो उसी तरीके से अपनी जमीनें बेच के, अपने मकान बेच के, डाउरी दे दे के बच्चों की शादियां कर रहा है। और बहुत सारी, एक मैं लास्ट बातें जरूर कहना चाहूंगी कि कितनी लड़कियां जो मरी, जो प्रताड़ित हुई और उनके घर वाले हमारे पास लाते हैं और उनकी लड़की की शादी का कार्ड लाएंगे, उसके साथ उसका डेथ सर्टिफिकेट लाएंगे, सन इसकी शादी हुई थी 2000 में शादी हुई थी और तब ये परेशानी हो गई और अगले साल से परेशान शुरू करना शुरू कर दिया, उन्होंने कहा मत आया करो तो हमने बोलना बंद कर दिया उनसे, उन्होंने कहा मायके वाले से कह दो मुझको फोन नहीं करेंगे, और दूसरी ओर ये प्रचार हो रहा है कि मायके वालों की इंटरफेरेंस से प्रॉब्लम हो रही है। सच बात यह है कि हम तो आज भी ये कहते हैं और आपके इस वेबिनार के थ्रू भी ये कहते हैं कि जहां कहीं आपको पता चले कि लड़के वालों ने कहा है कि अपने मम्मी पापा से कहो बात ना करें, अपने भाई बहनों से कहो बात ना करें, वहां समझ लो कि अब तुम्हारी मौत निकट आ गई है, तो इसलिए वहां से निकल लो। ये हम भी ऐसा ही कहते हैं,
लेकिन हाँ। अभी एक चीज अच्छी हुई कि 80 के दौरान बेटी मर जाने के बाद उसका भाई या पिताजी हमारी संस्था में आते थे, आज वो माहौल बदल गया है। जब जैसे ही हाँ। सताना शुरू हो जाता है तब भी वो या तो पुलिस में या तो महिला संस्था में जाते हैं, या लड़की खुद भी, तो अभी बॉम्बे की जो फैमिली कोर्ट में देखोगे ज्यादातर डाइवोर्स केसेस है लड़कियों ने इनिशिएट किया है, क्योंकि वो अपने पाँव पे खड़ी है। बहुत सारी लड़कियां कहती है कि पहले मैं जब पढ़ाती थी आज से 40 साल पहले, तब एमए की लड़कियां कहती थी शादी के लिए प्रतीक्षा हो रही है, जब तक अब ये कहती है एमए ज्वाइन किया है अर्न एंड लर्न स्कीम, हमको पढ़ना भी है नौकरी भी करनी है। कई लड़कियां कहती है पहले मेरा एक रूम का भी तो खोली हो जाए, मैं अपने घर मेरे नाम घर हो जाए, फिर मैं शादी करूंगी, 10 साल पहले ही मैं नौकरी करनी पड़े। तो ख्याल बदल रहे हैं। कमल जी का वक्तव्य थोड़ा बाकी था, कमल जी आप अपना जरा खत्म करेंगे, फिर मैं आशा जी आपके पास आती हूँ। तो मुझे ये लगता है कि चीजें इन पिछले 10 सालों में ज्यादा तेजी से बदली हैं, जो कि एक बहुत ही शुभ संकेत है। थैंक यू, बहुत आशा। कमल आप बताइए, एक मिनट, उनका जो बाकी रह गया था ना वो पीपीटी बंद हो गया, इसलिए कमल अनम्यूट योरसेल्फ। एडवोकेट थॉमस ने जो कहा उसमें कुछ जोड़ना चाहती थी मैं, क्या मैं जोड़ दूं अभी? जोड़ सकते हैं, लेकिन वो उनका जो पहले खत्म हो जाए उसके बाद हम करेंगे तो अच्छा। हेलो, कमल का जो पीपीटी खत्म हो जाए ना। हेलो कमल, बोलिए आप, अनम्यूट करके बोल लीजिए। हेलो आप हैं क्या? हाँ आशा जी आप बोल लीजिए। अच्छा, अब एडवोकेट थॉमस ने बहुत अच्छा बताया कि जो हम सारे अवेयरनेस प्रोग्राम में बताते हैं, लेकिन स्त्रीधन और डाउरी के बारे में मैं और एक बात जोड़ना चाहती हूँ कि यदि ब्राइड को ऐसा लगे, बिकॉज ब्राइड इज द सोल ओनर ऑफ स्त्रीधन एंड डाउरी, यदि वो डाउरी और स्त्रीधन उसका छीन लिया जाए और वो किसी कारणवश उसका खर्च किया जाए, वो जो स्त्रीधन है वो, और किसी भी कारणवश उसके ससुराल वालों ने यदि उसे इस्तेमाल किया, तो विदिन 3 months दे हैव टू रिटर्न दैट टू हर, एंड इफ दे डोंट डू एंड इफ इट इज प्रूव्ड इन द कोर्ट ऑफ लॉ देन 6 months टू 2 years ऑफ इम्प्रिजनमेंट का प्रोविजन है, और 10,000 रुपीज और समटाइम्स मोर देन दैट का प्रोविजन भी है कि उन्हें फाइन हो, क्योंकि वो जो स्त्रीधन और डाउरी होता है वो सोल ओनर होती है ब्राइड। हमने तो यहाँ तक देखा है कि पूरे सीजन को पूरा नष्ट कर दिया, साड़ी जला दी, शादी के लिए जो दिए थे जब तक हम लोग गए महिला संस्था वाले वहां वो घर पे पहुंचे पूरा का पूरा। तो इसीलिए नारी आंदोलन ने बिना कुछ बताए अचानक ही थामा मारने का ससुराल पे वो जो टेक्निक अपनाई, और हमारे पे बहुत केसेस भी होते थे 1980s में, लोग हमें डाकू कहते थे, लुटेरा कहते थे, पेपर में हमारे बारे में ऐसा आता था, क्योंकि बता दिया कि हम आने वाले हैं तो पूरा सब कुछ भी नहीं बचेगा, सोइंग मशीन है वो टूट जाएगा, सिल्क की साड़ियां हैं जल जाएगी, वो इस तरीके से होता था। कमल और दूसरा एक डाउरी प्रोहिबिशन ऑफिसर के बारे में जो बताया शालिनी मैडम ने, महाराष्ट्र में ये परिस्थिति है कि सारे जिलों में डाउरी प्रोहिबिशन ऑफिसर्स का अपॉइंटमेंट हुआ है, लेकिन काम कितना होता है वो एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है, लेकिन है। और महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र एक ऐसा एकमेव राज्य है जहां पर 26 नवंबर इज ऑब्जर्व एज एंटी डाउरी डे, because it is a constitution day and dowry custom totally prohibited by dowry custom totally denies the principle of equality. And that is why we proposed to the government of Maharashtra about 15-20 years ago, and they accepted our request. And in Maharashtra, since 2005, governor has issued a letter to all the educational institutions, universities, and all district headquarters that 26 November should be observed as a dowry
anti dowry day followed by a week or a fortnight, and in which this oath should be taken and various awareness programs are to be organized. But unfortunately, even police also is not aware about this, police department. Whenever we are approaching them for a rally permission, they are absolutely novice about this, that dowry prohibition day is there. Because in Bombay, particularly 26/11 is observed as that terrorist day. Anti-terrorist. Or, yeah. और प्लस 25 नवंबर से 10 दिसंबर तक वायलेंस अगेंस्ट विमेन के दो पखवाड़ा जो होता है 50 तो है। अच्छा अभी मैं जरा हम कमल जी को कह दे, आप अपना वक्त में खत्म कीजिए, आप अनम्यूट करके बोल दीजिए। प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। कमल फ्रॉम सैयर वडोदरा, प्लीज अनम्यूट कीजिए आप। मेरा स्क्रीन दिख रहा है। जैसे सबका एक्सपीरियंस रहा, अच्छा ओके, जैसे सबका एक्सपीरियंस रहा है वैसे ही सैयर का भी एक्सपीरियंस रहा है कि हम लोग सीधा मतलब डॉरी के साथ हम काम नहीं करते, पर स्त्री पर हो रही हिंसा के हिंसा को लेके किस तरह औरतों पे हिंसा हो रही है उस पर हम लोग काम करते हैं। और इसमें काफी काफी जैसे जो सबने बताया कि किस तरह से दहेज को एक दहेज का दहेज लेके किस तरह से औरतों को प्रताड़ित किया जाता है और गुजरात में उसकी क्या क्या परिस्थिति है। जैसे हम सबको पता है कि जो दहेज का मुद्दा आता है या स्त्री पर हो रही हिंसा की बात आती है तो सीधा यही होता है कि औरत पे हिंसा होती है। और ये जो मैं आंकड़ा बताऊं तो 2020 में महिलाओं का जो लिंगानुपात है मतलब लड़कों के सामने लड़कियों की संख्या 920 है, 1000 के ऊपर 920 लड़कियों की संख्या है। तो यही एक बताता है कि दहेज की वजह से या तो स्त्री पर हो रही हिंसा या लड़कियों पर हो रही हिंसा की वजह से लड़कियों की संख्या समय अनुसार कम हो रही है। तो एक ये भी एक बहुत ही बड़ा हिंसा का मुद्दा है और इसके ऊपर हमें काफी जोर डालने की जरूरत है और खास करके यहाँ गुजरात में। और जैसे कि हम सब जो हिंसा की बात कर रहे हैं तो और हम लोग अभी बात कर रहे हैं कि ज्यादा अगर एजुकेट होंगे लोग तो शायद और लड़कियों पे हिंसा कम हो रही है। यहाँ गुजरात में ऐसे बहुत बातें होती है कि लड़कियों को पढ़ाओ और देश को आगे बढ़ाओ, तो यही नारा लेकर जो हमारे सरकार जो नारा लेके चल रही है तो वो कितना हद तक सही है। जो गुजरात में 21 राज्यों में विश्वे स्थान पर एजुकेशन के बारे में गुजरात का प्रदर्शन इतना खराब है कि बालिकाओं की शिक्षा के मामले में 21 राज्यों में विश्वे स्थान पर है। मतलब यही बताते हैं कि लड़कियों को पढ़ाने की जो बात हो रही है वो कितने हद तक सही है। और गुजरात में ग्रेजुएशन की बात करें तो 77.3% लड़कियां ही ग्रेजुएशन होती है। तो एक ये भी एक बहुत ही बड़ी हिंसा है कि लड़कियों को इतना पढ़ाया नहीं जाता है। अभी हम फिलहाल सैयर का एक एक्सपीरियंस बताओ कि हम लोग जैसे स्कूल में काम करते हैं कॉलेज में काम करते हैं। अभी फिलहाल ही हम लोग एक स्कूल में गए थे, वहाँ पे हम लोग लड़कियों के साथ बात कर रहे थे तो और वहाँ 8वीं की लड़कियों की विदाई समारंभ जैसा कुछ था और वहाँ पे ऐसे गेस्ट स्पीच सैयर को बुलाया था। तो वहाँ पर जो हमने प्रदर्शन देखा तो वहीं पे ज्यादातर लड़कियां ही इतनी अच्छी तरह से अपना मतलब वो पढ़ाई में भी इतना आगे थी और वो गवर्नमेंट स्कूल थी और अभी इतना लॉकडाउन भी 2 साल से चल रहा था तो लड़कियों जो ऑनलाइन एजुकेशन होता था उसमें भी वो इतनी रेगुलर थी या खेल कूद के बारे में या फिर वो कुछ डिबेट कॉम्पिटिशन हो या ऐसा कुछ भी होता था तो उसमें ज्यादातर लड़कियों की संख्या ही ज्यादा थी कि जहाँ पर लड़कियां इतनी आगे थी। फिर भी पेरेंट्स यही बोलते थे कि हमारी लड़कियों में बुद्धि नहीं है, मतलब लड़कियों का दिमाग नहीं चलता है, उनको 8वीं के बाद गवर्नमेंट पढ़ा रही है, बाद में अगर हमें पढ़ाने की क्या जरूरत है। तो एक बहुत ही अहम मुद्दा है जिस पर हम सब लोगों को सोचने की जरूरत है
हमारे गुजरात में जैसे कुंवर बहनु मामेरु करके योजना है जो गुजरात सरकार ने महिलाओं के शादी के लिए जो ये योजना बनाई है, जो बेटी की शादी के लिए लड़की के माता पिता को ये 5,000 रुपए दिए जाते हैं, 2,000 नकद दिया जाता है और 3,000 किसान विकास। और अभी यूपी में भी शायद देखे कि कन्या विवाह अनुदान योजना, तो क्या हम ऐसी सब योजनाओं को बढ़ावा दे रहे हैं कि जो सिर्फ शादी को, और हमारा केंद्र बिंदु एक यही है कि शादी ही मतलब केंद्र बिंदु है, ऐसा ही हमें जताया जाता है, नहीं कि लड़कियों को पढ़ाने की या लड़कियों को आगे जाके अपने कैरियर बनाने में या अपने जो पसंदगी का जो जीवन साथी है इसके लिए उसे बढ़ावा दिया जाए। और जैसे हम सब लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं कि अभी सरकार भी ये सोच रही है कि लड़कियों की शादी की उम्र 21 साल होनी चाहिए, तो यह कितने हद तक सही है? क्या हम फिर से वही हिंसा के दायरे में आ जाते हैं लड़कियों को लेकर, क्योंकि लड़कियों की पसंद की भी नहीं पूछी जाएगी और उनको ये भी नहीं पूछा जाएगा कि क्या उनको, और उनको सही जो मतलब उनका पसंदगी का पात्र है उनके साथ शादी करने के लिए भी नहीं, और उनको पढ़ाई कैरियर के लिए भी उनको नहीं पूछा जाएगा। और शायद हम सब मानते हैं कि क्या हम फिर से वही दायरे में तो नहीं आ जाएंगे जितना हम लोग आगे आने की सोच रहे, तो हम कहीं ना कहीं हम लोग पीछे जा रहे हैं, तो एक ये चीज है। और बहुत ही हम लोग तरह से चर्चा कर ली है, मैं ये कहना चाहूंगी आप सभी को कि इतनी जो निराशाजनक और डरावनी परिस्थिति है दहेज के बारे में, तो आप इसके वे फॉरवर्ड क्या है, हम किस कौन से पर्याय लगा सकते हैं, क्योंकि हम करीब 40 साल से दहेज के विरा गीत गा रहे हैं, सूत्रोच्चार कर रहे हैं, पथनाट्य ओम स्वाहा जैसे नाटक भी किए थे, महाराष्ट्र में हुंडा नको बाई ज्योति मापसेकर ने वो नाटक भी लिखा, मुर्गी जाली और नाटक के जरिए जागृति की। तो आज हमें आप सभी आप पांचों लोगों से कहना चाहूंगी कि व्हाट डू यू सी एज एन अल्टरनेटिव, व्हाट डू यू सी एज अ वे अहेड, सरकार को क्या करना है, समुदाय को क्या करना है, और हम और लड़कियों को क्या करना है हमारे देश की। मैं एक बात जोड़ना चाहूंगी, हम लोग हमारी बात में जैसे लड़कियां हमारे सेंटर में आती है तो लड़कियों को भी हम यही बताते हैं कि अगर आप लोगों को अपनी कैरियर पहले बनानी है और अपने पढ़ाई में आगे बढ़ के आप लोग क्या चाहते हो वो सोच के आप लोग अपने शादी का पात्र या तो फिर आपकी कैरियर बढ़ा के आप लोग आगे बढ़ो। और हम लोग यही चाहते हैं कि, और हम लोग यही बोलते हैं कि हमें शादी में दहेज नहीं बल्कि मिल्कत में भी बराबर का हिस्सा चाहिए, ताकि अगर हमें कुछ आगे जाके भी भविष्य में अगर हमें कुछ अगर प्रॉब्लम होता है शादी के बाद या तो कुछ भी प्रॉब्लम होता है, तो हमें जो हमारे जो हमें मिल्कत में हिस्सा मिला है या तो हमें जो वारसाई में कुछ मिला है तो हम वो बेच के भी कुछ अपना गुजारा कर सके, ना कि किसी के सामने हमें हाथ फैलाना पड़े। तो हम यही चीज समझाते हैं लड़कियों को कि आप लोग दहेज नहीं अपने आप कुछ बातचीत करके या तो फिर अपनी तरह से आगे बढ़ो। सही बात है, बहुत अच्छा कहा कमल जी। अभी मैं और सैयर संस्था का यही जो बालिका सशक्तिकरण का जो काम है और जो तृप्ति ने जिसके लिए अपना पूरा जीवन लगाया उसको मैं सलाम करती हूँ। मैं एडवोकेट सिरीन थॉमस, यू हैव रेज्ड योर हैंड फॉर अ लॉन्ग टाइम, सॉरी, बट प्लीज गो अहेड एंड गिव द लीगल पर्सपेक्टिव। Thank you very much. More than a legal perspective, Vibhuti ma'am, I would like to attempt to answer your question as to what we can do to improve the situation on the level of society, civil society, all the active members who are trying to ensure that dowry demand comes to a complete standstill to stop this practice. I feel that har ek community mein ek system hota hai, jaise ki in Christians we have the church, and what I understand is ki agar kisi lady, a Christian lady, this is primarily out of my experience in my practice, if a woman is in distress, no matter how educated she is, her first approach is not to go to a lawyer, she'll probably go to the church.
at least in Christian women, that's the practice. So one of the things that I would like to say here is that it is important that since there is already an institution in place like the church, it's a huge organization which is present pan India, they can use their mechanism and their platform to educate these women, if possible, as a contribution to civil society, because that's what they are doing. They are offering their service to the civil society and not just to Christians. So I feel that they can provide a platform wherein they can support these women by giving them proper advice and proper support and directing them in the right direction and as to what they can do, because the practice of dowry is prevalent amongst Christians also. Yes, of course, there is an aspect of status and pride, like I had explained in my 10 minutes of my presentation, but it is still a practice which is heavily prevalent. In fact, you will see in the Syrian Christian communities in Kerala, it is highly prevalent, and it's you will see a lot of murders happening because properties are not getting properly divided and all those things. So what I see is that the church can play a huge role over here. They can definitely mitigate a lot of things, and they can be more proactive also, because people take them very seriously. Not just the women, but even the family members, because any kind of excommunication or any kind of ostracism from the church is something that neither a female member nor a male member of the church can handle. So I guess if we can ensure that certain civil society structures and organizations, which are highly respected, can become a part of this movement, then it will be great. And more importantly, like how Advocate Shalini Mathur spoke about new age relationships. So I have come across that there are live-in relationships and there are, frequent divorces, divorce demands and all that. Of course, the stigma around divorce is slowly going away, and I see that it's a good thing, because no longer the woman feels the strain or the constraint to stay in a marriage, especially if there is an abuse meted out to her, whether it is in the name of dowry or it is in the name of caste or because of her economic background or because she's unqualified or she is of a certain complexion. She doesn't have to put up with that anymore, because now she has an option to walk out. And also I feel that in live-in relationships also, though the marriage is not registered, it is important that civil society organizations, NGOs are aware that even if the marriage is not registered and if the woman is cohabiting with the man, and if we can establish that, we can get her some kind of relief and maintenance. So I guess that is another level of awareness that we need to make people aware of. Yeah. So the existing system which is there in place needs to proactively come together and help the society, and the religious institutions can play a big role in this. That's what I want. In our midst we have Professor Mridul Ippan. She was in the Kerala Planning Board, and Kerala is a government which has taken a very strong action against dowry in the recent times during the lockdown also. So Professor Mridul Ippan, would you like to unmute and share your experiences of Kerala? Hello. Are you there? I can see your name in the participants list. Dr. Mridul Ippan, are you there? I do. Ma'am, you can unmute, Mridul ma'am. Yeah. Mridul ma'am? Okay, now I can, I think she's not able to. I'll try to coordinate, ma'am. Yeah. Okay. So, Dr. Asha Kulkarni, now. So, did you ask me to speak? Yeah. I wanted to know that the action taken by Kerala government against dowry, I think now even in the schools and early childhood education also, it is included, no? There's a lot of work being done on dowry, but I have to confess that as everybody has pointed out, somehow or the other, it is not getting eliminated. I don't know for how many years we've been having this sensitization classes, awareness creation, and including the boys and men. That is very important now. Everybody's realized that unless you approach them, nothing will work out with their full understanding of the situation. So sometimes you feel things are going well, but we've had two or three very bad cases of dowry recently in Kerala. And that then makes you sit up again, you see. What is it? And sometimes I feel
what is the, how, why is it that the woman's position is weakening? Something is there happening to the women's position, which is why this thing is continuing like that. So what is it which is making the women in a way amenable to such a practice, you know? That is what I sometimes keep thinking. We were talking about economic empowerment. You have to economically empower women. Good. That may reduce the dowry a little bit, but still it is not completely eliminating. You see, so, but I still feel that empowerment is important because you have to strengthen women's position to be able to tackle this question. The second thing, which I think Kerala government has also been very keen to do, now there's a whole lot of, somebody else also said dowry prohibition officers have been appointed specifically for this in every district that is there. The law, I just wanted to say, you know, I've also gone through this act a little bit in detail. The earlier act was punishing both giver and taker. It's section 8A, the amendment which has been brought about, which says that only the respondent is now responsible. And the gifts have to be listed, that is true. But you can't say 100 crores. I mean, the income tax officers will be after you. You cannot give that large amount. So as I think Shalini was saying, Shalini Mathur, I'm just saying it, you can't give a number like that. You have to, you keep the number much, much below than what has been given, because otherwise you'll be caught in some other way. So one thing is sensitization has to go on where the boys are and men are included. Definitely it has to go on. The second is that the girls have to be more and more economically empowered, you know, there is no doubt about it. Because I think this whole thing should go. There's no question of what happens after the dowry is given. That is not important. You know, the harassment and all will go once the dowry is not there. Someone said, I think Shalini said, if there is no dowry, then there's going to be no harassment either, you see. So this has to be a multi-pronged attack. You know, you can't say, just do this. It has to be a wider attack. One thing more I wanted to tell you, which we, of course, were not very happy. I mean, we were not very sure about its effect. The government says that all government employees who enter service have to give in writing, you know, from that we have not given any dowry. Now, we have said that in that affidavit, perhaps they should also say about the gifts that have been given, because gift has now become a form of dowry. You see? So that is what one amendment we have made to that. But the thing is, the flip side of that is, supposing the marriage breaks up, then we have this affidavit saying that I have given nothing, we have received nothing. So, you know, it can work to the girl's disadvantage. So I don't know, you know, taking an affidavit from a government servant or government employee that we have not taken a dowry, but it may work against the woman also to some extent if the marriage breaks down. But hopefully, I'm also very much for the marriage institution. So I'm also hoping, how do we democratize the family? How do we democratize a household? That should be our objective. Thank you. I'm also very passionate about this whole thing because I think it should really go somehow or the other. And democratization of family also will promote girls' agency. She will have decision-making power. Yeah. She will have equal opportunity, equal treatment, and equal outcome as the boys have. So I think that's the final, that's the ultimate goal. Yeah, Ashata, you have raised your hand. Please go ahead about the way forward. Now you all have ready. We are nearing like 2 hours of discussion. So please be ready. Only 3-line carry home message from my side. For girls, marriage is not the only goal in your life. Right. Correct. For boys, please consider a girl in your life as an independent entity. She is independent by constitution. And for parents, please don't consider a marriageable girl as a burden on you. And sometimes it is blot on the family. So please try to correct this. These are the 3 lines I would like to say for giving a carry home message, like we say. Yeah, and you work with the schools and colleges, so that's very important. Yes. So this we have to change, and their changes are, we are observing some changes and positive changes, particularly in Maharashtra. Thank you very much. Thank you. Dr. Bharti Sharma, your Shakti Shalini's message. I would like to state very clearly here is that in this whole process, women are also equally
culprit. It's not just the man who does this, the women are also there. And so it is very important that we work on the changing the mindset of women, girls, boys, and men. So we have to take that whole unit and have an integrated approach and not just talk about skill development, but at least through skill development, they can talk about their own identity and what happens as a result of adjusting. So let them understand these processes. And unless we change the mindset, this dowry will never go. That's my only worst last liner. Thank you. Advocate Celine, what would you like to say? Thank you, ma'am. What I would like to say is that it is important that everyone should take an initiative to make themselves aware, because clearly our academic system is not going to shed a light on all these things, and it is falling terribly short in creating the kind of necessary awareness that is required. So our academic system is only ensuring that we are literate and we have fancy degrees, but it's not making us morally upright and responsible citizens. So the duty and the onus of awareness completely falls on us. So it is important that we keep on educating ourselves and associating ourselves with those kind of people who understand this, and ensure that we are a part of that tribe, and ensure that that tribe keeps on expanding. That is the only way to ensure that a change happens, even at the level of mindset, as Dr. Bharti Sharma has rightly pointed out. We have to ensure that the mindset changes, but it will happen. For that, also slowly. Changing the textbooks is also, and all of us write textbooks. Exactly. But okay. Since our current education system falls terribly behind, because I was also a student at one point, I know that awareness has to happen on an individual level. It has to be everyone's duty to make themselves aware of their rights and of the current situation and where they can find help and support in case they are getting harassed with dowry requests and all. Thank you. Advocate Shalini Mathu. Please unmute yourself. आज बातें हुई, मुझे लगता है कि जो तीन चार चीजें जो हम लोग डुएबल हैं, जो कर सकते हैं, एक तो मुझे ये लगता है कि एक मिशन शक्ति योजना चल रही है जिसके तहत कुछ ना कुछ लेक्चर होता रहता है. उसमें मुझे लगता है कि डाउरी को एक बहुत महत्वपूर्ण विषय बना के एसेंशियल किया जाए. दूसरा, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, इसमें कहीं ना कहीं स्त्री की कंडीशन, स्त्री की पोजीशन, इस चीज को दिखाते हुए पोजीशन सुधारने के लिए कैसे डाउरी हटाई जा सकती है, उसके तहत कैसे हम कन्या भ्रूण हत्या को रोक सकते हैं, कैसे महिला की दोयम दर्जे की स्थिति सीधी डाउरी से जुड़ी हुई है, इस बात के बारे में एक अच्छी सी कुछ लिख के उसका एक हिस्सा बना सकते हैं. तीसरी बात मुझे बहुत इम्पोर्टेंट लगी, जो 26 नवंबर को डाउरी प्रोहिबिशन डे मनाया जाता है और महाराष्ट्र में मनाया भी जा रहा है, तो क्यों ना ये सेंट्रल गवर्नमेंट से कहा जाए कि ये सब जगह किया जाए. तो क्योंकि सरकार तो प्रचार करने में बहुत माहिर भी होती है और उसके साथ बहुत सारे तंत्र भी उसको मिला हुआ होता है, तो वो चीज सब तक पहुंचने की पहुंच सकती है. और एक और चीज जो मुझे लगती थी कि जिसका मैंने मेंशन किया था कि जो गेस्ट कंट्रोल है, हम गिफ्ट्स कंट्रोल तो नहीं कर सकते, गिफ्ट कंट्रोल नहीं कर सकते क्योंकि गिफ्ट हमेशा प्रच्छन्न रूप से दी जाती है, कहीं पे डॉक्यूमेंटेड होती नहीं है. थोड़ा बहुत डॉक्यूमेंट होता है, टीवी फ्रिज जैसी चीजें जो रजिस्टर्ड होती हैं उनकी, तो वो उसकी हम लोग गेस्ट कंट्रोल के लिए सरकार के द्वारा भी हम लोग अनुरोध कर सकते हैं सरकार से कि वो विवाह के अवसर पे लिमिटेड गेस्ट हो, लिमिटेड मेन्यू हो, उस चीज के बारे में कोई रूल बना सकती है जो जो बहुत काम आएगा आगे चल के, क्योंकि सरकार की तरफ से ऐसा कुछ किया नहीं गया है. तो मुझे ये लगता है कि अगर हम आज यहाँ से अपने सब लोगों की बातें सुन के क्या चीज निकाल सकते हैं, तो मुझे लगा कि तीन चार चीजें हम लोग इसमें से निकाल सकते हैं. और साथ में जैसे SOP बन रहा है, अगर बन जाएगा तो मैं शेयर कर लूंगी कि सारे स्टेट्स जो हैं वो डाउरी प्रोहिबिशन ऑफिसर
का स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर क्या हो और उसको थोड़ा सा अलाउंस हो, वो कैसे करेगा, इसका एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर पूरे इंडिया में हो जाए तो बहुत अच्छा है. Because we have SOP for PCPNDT Act and also for DV Act, Protection of Women. DV Act का SOP बहुत clearly rules में लिखा है. बना हुआ. हाँ. लेकिन dowry prohibition पूरा हवा में ही है. हवा में ही. हाँ. हवा में. जुड़ के क्या करना है उसके बारे में कोई नहीं. उसका बन रहा है, मैंने एक draft बना के दिया है, मैं share कर लूँगी. देखिए जैसे बनता है. Okay. I just wanted to add one more thing. Please. That the Women's Commission actually, yeah, Kerala Women's Commission जो है. उन्होंने एक बहुत बड़ा अगेंस्ट, यू नो, एज शालिनी वाज सेइंग, लैविश मैरिजेस व्हिच इंक्लूड्स ऑफ कोर्स द नंबर ऑफ गेस्ट, व्हाट यू कैन सर्व, एटसेट्रा एटसेट्रा, उसके बहुत एक स्ट्रॉन्ग पेपर दिया है गवर्नमेंट को कि वी शुड स्टॉप दीज वेरी, व्हाट आर दे कॉल्ड इन इंग्लिश, लैविश या बहुत ऑस्टेंटेशियस मैरिजेस, एंड दैट हैज बीन प्रिपेयर्ड बाय द वुमेन्स कमीशन हियर एंड गिवन टू द गवर्नमेंट. बिसाइड्स ऑफ कोर्स वी आर आल्सो जेंडर ऑडिटिंग टेक्स्ट बुक्स, यू नो, और उसमें डेफिनेटली अ लॉट of things are going to come up about dowry. That's one thing which has been taken up very seriously here. I think textbook is Thank very you. Important. Workshops of textbook. Right, right from class one. Right from very, class one. Ashata, you can also take it up in Maharashtra. The yes. textbook writers, so many of my colleagues are textbook writers for Bal Bharati. Bal Bharati yes. is being taught throughout the state boards, no? So I think workshop with the this thing textbook writers is also very important. In fact, the doctors are doing for gender in medical education. So the yes. same way we can also have a similar campaign about this. Yeah. There's a guest restriction act. I think it is there in Jammu Kashmir. Yeah. I don't know whether Advocate Thomas can throw a light on this, but in my my information is that this kanun is there yes. about guest restrictions. In Pakistan, it is there. In yeah. Pakistan, it is there. Yeah. Guest control. No, we had a very, very rich discussion. I think all of you have given your messages. So now I think I would like to conclude. Because we all know that since the 1970s, women's rights movement has campaigned against dowry harassment, supported women survivors of dowry harassment, fought legal battles in support of dowry victims' family, filed public interest litigations in cases of dowry murders in several cities, and I think some of the representatives are here in the panel. And they've also consistently advocated for simple marriages. So I think that has also come up as a very important concern. In today's India, marriage has become so ostentatious that pregnant women are forced to undergo sex-selective abortion if the fetus is found to be female and she's forced to abort. Major excuse given by the couples for middle and lower middle group, class groups is that pre-birth elimination of daughters has been a menace for dowry, but they do not give assurance that they will not accept a dowry for their sons. So I think this situation creates that the only girls who refuse to marry grooms demanding dowry can stop this evil. And I think these incidences have started increasing because yes. even in the tier 2, tier 3 cities, one comes across educated women calling off the wedding or calling off her engagement also when the dowry demands are made. Parents, they say willy-nilly, they will incur debt and they would perform the marriage. But the girl says that no, she would not allow. So I think this is a very healthy sign. Now the educated working women in the cities are increasingly refusing marriages based on foundation of dowry, and they have realized that dowry disempowers while property rights for women empowers women them. So we need to raise our daughters to be self-dependent and tell that marriage is not be all and end all of women's lives. Accept only that man as your life partner who respects you, treats you as companion, shares equal responsibilities towards family. Even taking care of groom's parents and bride's parents is a joint responsibility of the couple. Parents must give assurance to their daughters that door of their parental homes are always open. Ek chamane mein tha ki beti ki doli gayi to arthi hi aayegi. That mentality has to be given up by all the parents. And even married daughters has equal right in a parental property and parental home. And they should never put, and we have to train our daughters
द वे माई नानी टोल्ड मी, अन्याय करना भी नहीं, अन्याय सहना भी नहीं, माई डोर्स आर ऑलवेज ओपन, मेरे दरवाजे तेरे लिए खुले हैं, हम मेहनत करके जी लेंगे लेकिन अपमानित जीवन नहीं जिएंगे. आई थिंक दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज दैट वी कैन गिव टू आवर डॉटर्स, नो, इंस्टेड ऑफ सेइंग मैरिज इज अ बी ऑल एंड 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 ऑल ऑफ योर फैमिली ऑफ योर लाइफ. A daughter's life is precious. Daughter is not a material for burning. And that was the slogan, that has been the slogan of women's movement. Brides are not for burning. Destroy dowry, not daughters. Aur jo bahut hi pure desh mein, ek jamane mein bahut suprasiddh sutra tha, tika nahi, dahej nahi, shadi koi vyapar nahi, kharida hua jeevan saathi, ab hame svikar nahi. Aur yehi kehke main abhi imprinting se विज्ञप्ति करती हूँ कि प्लीज आप अभी वोट ऑफ थैंक्स दीजिए. ओवर टू इम्प्रिटी. अर्मिका, ओवर टू यू फॉर वोट ऑफ थैंक्स. As we have come to the end of this extremely enlightening session, I, Karnika, researcher at IMPRI, Impact and Policy Research Institute, New Delhi, would like to formally propose a vote of thanks on behalf of IMPRI Gender Impact Studies Center. We are grateful to Professor Vibhuti Patel for chairing and leading the panel discussion on Destroy Dowry, Annihilation of Greed and Toxic Patriarchy in India. Dehej, Pratha Vinash, Bharat Mein Lalach aur Vishakt Pitru Sitta Ka Ant. We thank our esteemed panelists Dr. Asha Kulkarni, Kamal Thakur, Advocate Celine Thomas, Advocate Shalini Mathur, Dr. Bharati Sharma, for adding your diverse perspectives and valuable insights to the deliberation. And of course, we thank all our participants here on Zoom or on Facebook Live for participating and raising pertinent questions. We are grateful if you're watching us later on YouTube or listening to us on various podcasts. I hope that you continue to tune into a future Gender Gap series and IMPRI hashtag web policy talks. Thank you once again and wish you all a very good evening.